Prakhar, is this bringing you clarity? Okay, fine. So here we start with today's lecture, and we started the Weber yesterday, right? We will be continuing on it and then going on to Mary Parker Follett, right? Okay. So Weber is one of the most important Weber is one of my favorite. Reason being कि वेबर को समझोगे तो ब्यूरोक्रेसी का नेचर समझ पाओगे और ब्यूरोक्रेसी का नेचर समझ पाओगे तो सेकंड पेपर में भी बहुत इजी होगी. और मैं हमेशा से ही कह रहा हूं कि फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर ये केवल यूपीएससी ने डिफाइन कर दिए हैं, पर ऐसा कुछ भी अलग अलग नहीं है. और मैं इसलिए कह पा रहा हूं क्योंकि आई हैव वर्कड एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर फॉर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑल्सो एंड आई एम अ पीएचडी स्कॉलर ऑल्सो. सो वॉट डू आई सी is there is no difference between first and second. Bahut sare question of the nature that you will see coming into second paper are having a origin in the from the first paper syllabus and vice versa, right? So jab main ye padha raha hu to main aapko linkages banate hue chalunga ki second paper mein jo aapke syllabus mein hai usme kya hai. To thoda sa revision kar lete hain. Weber basically sociologist the. Weber ne कॉन्सेप्ट ऑफ ब्यूरोक्रेसी दिया. ब्यूरोक्रेसी का जो टर्म है वो विंसेंट गॉर्नी के द्वारा आया था, राइट? एंड देन देयर वाज अदर थिंग्स रिलेटेड टू ब्यूरोक्रेसी व्हाई इट केम. सो ही आल्सो रोट सम ऑफ द बुक्स. इन दोज बुक्स देयर वाज वन बुक प्रोटेस्टेंट एथिक्स एंड स्पिरिट ऑफ कैपिटलिज्म, राइट? कल मैंने बताया था प्रोटेस्टेंट जो बेसिकली जो सुधार एंड स्पिरिट ऑफ कैपिटलिज्म. यहां पर क्या था कि फर्स्ट टाइम वी वर हैविंग कॉम्प्लेक्स टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एंड दिस कॉम्प्लेक्स टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन डिमांडेड स्टेबिलिटी ऑफ रूल ऑफ लॉ, stability of law and order, stability of banking functions, stability of business activity, and stability of lawmaking from the government, that the schemes and the view of economic view of the government should continuously go on. Then only I told you about middle class ko kya chahiye hota hai, basically law and order acha rahe, unka paisa na maar le koi, theek hai, ghar se koi aa ja raha hai, so they should be secure, right? Now you see that was the concern of the neo emerging capitalist class also, those who were owning those buildings, those who were owning those offices, those who were owning those factory spaces. They wanted law and order. So now, earlier also in medieval time and ancient time, there were definitely some of the bureaucracy. Like for an example, in India itself we have seen bureaucracy, big bureaucracy in term in the Mauryan age. Kautilya, Chanakya has written in depth about this in his Arthashastra. Then within our syllabus of second paper we have Mughal administration. They also have mansabdari and provincial officers also, they had bureaucracy. But systematically, somebody who tried to understand bureaucracy was by Weber. And we are talking about the modern bureaucracy. And modern bureaucracy, though, in which you want to go and I have been, is legal rational bureaucracy, right? ये क्यों जरूरी आई? क्योंकि यहाँ पर एक सुधार हुआ और फिर modern organizations बनी, and then we saw rise of the bureaucracy. And bureaucracy is a body which if one established is very difficult to destroy. Bureaucracy ki ek ye aadat hoti hai, once it gets entrenched it is impossible to remove it. Ab iska chota sa example jo maine bola, dekhiye niyam bharat mein the law majorly law kahan ban rahe hain, jo skeleton law hai those are in the parliament, and then there are also the other laws which are filled by the bureaucracy or executive, right? Overall broadly to parliament mein ban jate hain. Ab kabhi bhi jab bhi aisa kuch hoga ki bureaucracy ki power kam hogi
तो ये जो लॉबी है ये कभी भी उसकी पावर कम नहीं होने देती, ठीक है? सो यू विल सी ऑलवेज देयर इज मोर एडिशन टू बिल्डिंग्स, मोर एडिशन टू नंबर ऑफ पोस्ट, मोर एडिशन टू कार्स, मोर एडिशन, सब्सट्रैक्शन बहुत कम होता है, ठीक है? ओके, सो नाउ यू सी, लेट मी रिकॉल ट्रेडिशनल टाइप ऑफ अथॉरिटी. सी, ट्रेडिशनल टाइप ऑफ अथॉरिटी में क्या होता है कि यहां पर चीफ्स को अल्टीमेट आपकी लॉयल्टी होती है, ठीक है? और न्यू रूल्स आर नॉट इनेक्टेड, दे आर फाउंड कि हमारे तो दादा परदादा वर डूइंग लाइक दिस, तो हमारे जो नए प्रिंस हैं दे विल आल्सो डू लाइक दिस एंड पीपल विल बिलीव बिकॉज दैट इज हाउ इट यूज्ड टू बी, राइट? सो डॉक्यूमेंट ऑफ ट्रेडिशन प्रीसीडेंट्स आर ओनली वैलिड डॉक्यूमेंट एंड दे ब्रिंग द लेजिटिमेसी, राइट? सो दे ब्रिंग द लेजिटिमेसी एंड फॉर लेजिटिमेसी इज समथिंग दैट इज इन द आईज ऑफ द पर्सन हु आर बीइंग रूल्ड, दे आर सेइंग ओके we will obey you, but why? Because that has happened some 500 years ago also. So they always discover something from the past, right? Then charismatic type of authority comes when there is some heroism, exemplary character. I told you about some of the leaders, some of the sportsperson, some of the writers, some of the great magician could be there, right? Okay, so leader exercise authority based on his personal qualities, and whenever these personal qualities subside, if somebody is not able to perform according to their charisma, then people leave them in lurch, they switch on to new hero, they find new hero, and the charismatic person is forgotten. There are many people in India who had huge fan following, but they are no more that popular because somebody else who is having charisma has taken over their place, right? And there are followers of the people who believe in everything of their hero, right? So only basis of legitimacy is charisma. Only basis of legitimacy is some element of heroism, some element of idealism in somebody which you will always prefer to have in you and you always see them as a role model. If that continues, then you are also follower. That is why you will see all the link it to social media, right? Social media pe kya hote hain? Followers hote hain. Right, you know Instagram, you know various other platforms, there are these followers who are following people and they are these influencers who have built charisma around their personality, and maybe they have used fake camera tricks or fake recording, but yes, that is how these things work even in a real time, real life, or for that matter in politics, and for that matter in social media also, right? And now we are concerned with this. So legal rational system ki jo rules hain, jo norms hain, theek hai, wo kisi ko kya hai, wo kisi ke piche hain, jo somebody who is giving command is having a backing of norms, rules, those are equal to everybody, and if the rules are equal to for you and me, and then also you are doing better than me or I am doing better than you, then people would like me to be at the position, and that would add to the legitimacy, and then people will follow me, right? And obedience is to the impersonal order. Obedience is not because of me, right? Not because somebody, I am what my name is, but because there is a post and I have been selected by some competent authority, and that post has been filled now, and I'm sitting over there. If I get transferred, somebody will else come, and the people will follow and obey him, right? Okay, so this is the till now what we have studied, and let me move forward. I also told you about we have discussed this thing that official, there is administrative body of appointed official, he never
Weber never defined bureaucracy, and he described it characteristic. I also told you that basically कौन सा पॉइंट एक्सप्लेन करना है आप प्लीज बोल के बताइए मुझे, इंटरैक्ट करिए अगर आप बोल सकते हैं तो. अच्छा ये वाली स्लाइड दोबारा से करूं. ओके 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 ठीक है. ओके सो वेबर डिफाइंड नेवर डिफाइंड ब्यूरोक्रेसी, ही ओनली डिस्क्राइब्ड इट एन एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी. इट मींस देयर इज अ बॉडी समथिंग लाइक इट कुड बी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट ऑफिस. ठीक है एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी ऑफ एन अपॉइंटेड ऑफिशियल. सो यू आर अपॉइंटेड ओवर हियर एज अ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट. सो दिस देयर इज डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट, यू आर डीसी ओवर देयर कलेक्टर. तो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी इज डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स एंड यू आर एज अ अपॉइंटेड ऑफिशियल ओवर देयर राइट. ओके सो इनकी कैरेक्टरिस्टिक बताई इन्होंने और उन्होंने बताया there is only explicitly officials होते हैं जो कि selected होते हैं recruited होते हैं by exam by merit. merit बहुत important function है legal rational bureaucracy में. knowledge merit यही आप भी इसीलिए पढ़ाई कर रहे हैं क्योंकि ultimately bureaucracy legal rational bureaucracy का जो parameter है that is how much knowledge you have right. Okay, Weber wrote great deal about the place of official in modern society. और उनका बहुत important role है हमारी society में. और उन्होंने legal rational bureaucracy के certain characteristic बताए. Official के जो resources होते हैं office के resources का मतलब है car, office में रखी हुई table, office में रखा हुआ AC. They all do not in personal belongs to the SDM or DM or IPS officer, but they are entitled to use them. They cannot take them. So any official property is separate from the personal property of a bureaucrat. Number one, official business and private affair, official revenue, private income are strictly separated. So there is a big slash in between private salary or wages somebody is getting for their work for remuneration and the revenue that is getting. So I gave you an example. Whenever you will be SDM, whenever you will be ADM, finance and revenue, or you would be the district magistrate, one of the duty you will have is being a collector. You will collect all the revenues. Kinse lete hain revenues? Kisano se. Theek hai, aur bhi bahut tarike ka revenue hota hai. Kisano se lete hain, jo defaulter hote hain, loans nahi dete banko ke un प्राइवेट बैंक सरकारी बैंक उनके पास क्या भेजते हैं तहसील के थ्रू एडीएम के एसडीएम के थ्रू वो ली जाती है आरसी रिकवरी सर्टिफिकेट. तो यू विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर टेकिंग द मनी बैक फ्रॉम द पीपल ऑफ द बैंक्स हु आर नॉट एबल टू टेक राइट. बैंक कहते हैं जी हमारे बस की ना हमसे ना हो पाएगा आप करो. तो फिर तहसील and administration have all the power, police ki bhi power hai, jaate hain, uthate hain aur pakadte hain aur shaam tak paise aa jaate hain. Aisa hota hai, legally hai ye, theek hai, revenue code mein legally hai, koi illegal activities nahi hai. Aapko bhi, kisi ko bhi 14 din aur phir 14 din aise jail bhejne ka adhikar hoga, theek hai. Kahi IPC ki jo functions hai, wo bhi district magistrate ke andar hai, jaise article 144 to maine aapko bataya, ye dhara 144 hai na, yes. So, offices cannot be appropriated by the incumbent and the private property. Private property नहीं हो सकती ऑफिस, ठीक है? वो अलग है और आपकी जो basically as a person you are different and private property you cannot take the office like a private property. Okay? Administration is conducted on the basis of written document. So, anywhere I also told you yesterday that the bureaucracy is not equal to, it is not synonymous. Bureaucracy is not equal to civil services. This term is used, it is a type of organization. This is a type of organization, type. Kisi bhi jagah par ye properties hain agar, so kya hai wo bureaucratic ho sakti hai. But
normally, in normal parlance, we always considered that bureaucracy is basically civil services. But it is a type of organization. A big hotel, a library, a hospital, or any other organization can have a bureaucracy in it. Because anywhere, if there is these conditions, if there is separation of the private space and the public space, if there is written exam, merit-based selection, if there is specialization of function, if there is rules and regulations and the communication and the work is happening on the written documents, then it means there is a tendency of bureaucracy in that body. Is that clear to everybody? Kaniz, where were you? You were not showing up in the class. Are you okay? Good afternoon, sir. Yeah. Sir, actually, sir, मेरी बच्ची की, मेरी 3 साल की बच्ची है, उसके कल बहुत ही सीरियस थी, उसी को डॉक्टर पास लेके गए थे. ओके ओके, चलिए कोई बात नहीं, ठीक है. तो ध्यान रखिए अपना भी और अपनी फैमिली का भी, कोई बात नहीं. इसको बाद में कवर जरूर कर लिया करिए. कोई भी दिक्कत होती है, आपके पास मेल है, यू कैन सेंड मी अ स्क्रीनशॉट ऑफ योर बुक, ऑफ एनी आर्टिकल यू कम अक्रॉस, एंड डेफिनेटली देयर वुड बी एन एक्सप्लेनेशन. आई विल सेंड यू व्हाटएवर द थिंग इज, राइट? ओके, सो ओके, क्लियर हो गया है आपको? ओके, अभी हम यहाँ पर फीचर्स की बात कर रहे हैं. उससे पहले आपको एक हैंड रिटन में एनपीएम के ऊपर एक रिसर्च पेपर से मैंने कुछ भेजा था, और बड़ा ही अच्छा आर्टिकल ये आया था यामिनी अय्यर का, मैं बात भी कर रहा था. गवर्नमेंट बाय कंसल्टेंट कैन हॉलो आउट द स्टेट, ठीक है. ये पता नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ये है गवर्नमेंट. अभी ये तो उल्टा दिखेगा, कोई बात नहीं, ये तुम्हारे पास पहुंच गया होगा, ठीक है. ये पहुंच गया होगा, ये डेक्कन हेराल्ड में आया था. और ये इंपॉर्टेंट कहां पर है? ये इंपॉर्टेंट है कि न्यू पब्लिक मैनेजमेंट, बेसिकली न्यू पब्लिक मैनेजमेंट अभी हमने पढ़ा, ठीक है, रिसेंटली पढ़ा था. तो न्यू पब्लिक मैनेजमेंट में क्या है, मैनेजीरियल प्रैक्टिसेस हैं. वहां पर बेसिकली ये है कि अभी एक नया फीचर शुरू हो गया है. नया फीचर क्या है? कंसल्टेंट. कंसल्टेंट क्या होता है? आईआईटी, आईएम, पब्लिक पॉलिसी पढ़े हुए लोग क्या होते हैं, यंग प्रोफेशनल आर नाउ बीइंग सेंट टू दी नाउ बीइंग सेंट टू वर्क विद द ब्यूरोक्रेसी एंड दे आर ब्रिंगिंग देयर स्पेशलाइज्ड नॉलेज. अब वहां पर ये हो गए हैं, डीएम के साथ 2 कंसल्टेंट ऑन है कि पंचायती राज को कैसे सही किया जाए, रेवेन्यू कलेक्शन कैसे सही किया जाए, लॉ एंड ऑर्डर. अब ये कंसल्टेंट क्या है, स्टेट के बाहर से हैं, स्टेट ने टेम्पररी अपॉइंट कर रखा है, ठीक है, एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए. तो ऐसा ही क्या है, अब यामिनी अय्यर कह रही है कि रेगुलराइज्ड प्रोफेशनल्स होने चाहिए, ना कि कंसल्टेंट. इनका ये आर्ग्यूमेंट है, पढ़ना बहुत अच्छा, तुम्हें समझ में भी आएगा और अच्छा भी लगेगा. और रिसेंटली इसको हमने पढ़ा ही है न्यू पब्लिक मैनेजमेंट में, जो कह रही है कि 1980 से द प्रेजेंस ऑफ एफिशिएंसी, मार्केट कॉम्पिटिशन, बिजनेस लाइक मॉडल्स एनपीएम में आ चुके हैं, ठीक है. और एनपीएम में ये कहा गया है कि गवर्नमेंट की तरफ से प्राइवेट की बॉडीज को अगर फंक्शनिंग चली जाएगी, दैट वुड बी मोर इफेक्टिव, राइट? ओके, सो एंड व्हेन वी वुड बी, नाउ वी आर गोइंग फर्दर ऑन मैक्स वेबर एंड व्हेन वी वुड बी कंप्लीटिंग इट. मैक्स वेबर हिमसेल्फ हैज सेड कि उन्होंने खूब बुराई भी करी ब्यूरोक्रेसी की, और उन्होंने खुद कुछ सॉल्यूशंस भी दिए कि आई एम गिविंग यू सॉल्यूशंस. तब मैं इसको एक बार और आपको बताऊंगा अगली स्लाइड में ये कहां उपयोगी है. ओके, फाइन. कमिंग ऑन टू द फीचर ऑफ लीगल रैशनल ब्यूरोक्रेसी. लीगल और रैशनल दो फंक्शन है, ठीक है. लीगल क्यों है? क्योंकि बाय लॉ है. और रैशनल क्यों है? कि बाय नॉलेज गवर्न होती है. मेरिट, नॉलेज और मेरिट इसको रैशनल बनाते हैं. रैशनल मतलब बेस्ड ऑन रीजन, ठीक है. और लीगल क्यों है? क्योंकि इसके पीछे सैंक्टिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, ऑफ लॉ है. अगर मैं इंडिया की बात करूं, इंडिया में बेस्ड ऑन रीजन है, एग्जाम होता है, ठीक है, यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट कराती है. और इसको आर्टिकल 315 में क्या है, अधिकार भी है ये कराने का, इसकी ड्यूटी है, और वो आ रहा है आपके कॉन्स्टिट्यूशन से. ओके, सो अब फीचर क्या है? कोई भी, अब याद रखना है ये फीचर, याद रखना है, कोई भी बॉडी, कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी,
ठीक है, अगर वो ऑफिशियल बिजनेस लीगल रैशनल है तो वहां पर ऑफिशियल बिजनेस जो कंडक्ट होगा कंटिन्यूअस होगा, रेगुलेटेड बेसिस पे होगा। अब कोई भी एग्जांपल ले लो, ठीक है, कोई भी एग्जांपल दो जरा मुझे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और आईपीएस के अलावा कोई भी एग्जांपल दो जहां पर आपको लग रहा है लीगल रैशनल ब्यूरोक्रेसी है, सरकारी है कोई चीज? नो आइडिया। अरे बैंक होता है, एलआईसी होती है, कितने सारे एग्जांपल हैं, है ना? चलो खैर, सो ऑफिशियल बिजनेस इज कंडक्टिंग कंटिन्यूअस होता है, रात दिन होता ही है, ठीक है, और रेगुलेटेड बेसिस पे होता है, उस पर रेगुलेशन होता है, ये नहीं कि कुछ भी मर्जी करा कर लिया, हर चीज अकॉर्डिंग टू लॉ ही होगी, नियमानुसार, अकॉर्डिंग टू लॉ, अकॉर्डिंग टू रूल ही होगी, रूल, ठीक है। एन एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन में स्टिपुलेटेड रूल्स होंगे और ये कैरेक्टराइज्ड बाय होंगे थ्री इंटररिलेटेड एट्रीब्यूट्स। क्या हैं जो स्टिपुलेटेड रूल्स हैं? पावर एंड फंक्शन ऑफ ईच ऑफिशियल इज डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ इम्पर्सनल क्राइटेरिया। मतलब यू आर 6 feet 5 inches टॉल, यू आर यू कैनॉट वॉक, यू आर दिव्यांग, यू आर फ्रॉम सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया और यू आर फ्रॉम अंडमान निकोबार, इट डजेंट मैटर्स। यू लुक लाइक एलियन और यू लुक लाइक ग्रीक गॉड, इट डजेंट मैटर्स, राइट? व्हाट मैटर्स इज इम्पर्सनल क्राइटेरिया, द पोस्ट, राइट, दैट मैटर्स। सो पावर एंड फंक्शन ऑफ ईच ऑफिसर इज कमिंग फ्रॉम द पोस्ट, नॉट हिज पर्सनल कैरिज्मा, नॉट हिज पर्सनल पर्सनैलिटी। यस, इट मे बी वन ऑफ द फैक्टर, जब वो काम करने जाता है, सो ही हैज अ कैरिज्मेटिक ऑथोरिटी, तो उसकी लोग बात ज्यादा मान सकते हैं, काम करने जाता है या जाती है, बोथ, राइट? बट द पोस्टिंग्स एंड द पावर एंड फंक्शन दैट ही और शी हैज, दे आर कमिंग बिकॉज ऑफ बैकिंग बाय द लॉ, एंड दैट इज इम्पर्सनल क्राइटेरिया। सो ऑफिशियल इज गिवन मैचिंग ऑथोरिटी, ऑथोरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी बराबर की होगी। If you are SDM somewhere, you cannot go and do the work of district magistrate. That is not allowed. ठीक है, जैसे एक example मैं छोटा सा देता हूँ आपको। जो लोग पता, जैसे गांव में, villages में, ये एक DM का important function है। अगर गांव में there is a village and there was somebody who wants to change the map of his plot. ठीक है, कपड़े का एक चीज होती है, उसको बोलते हैं सजरा, पर्शियन वर्ड है, उसमें सबके खेत बने होते हैं ऐसे छोटे छोटे। अगर किसी को लग रहा है मेरा मैप गलत है, तो दैट कैन बी ओनली डन बाय द डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट ऑफ दैट डिस्ट्रिक्ट, सो द एसडीएम कैन नॉट डू दैट, राइट? सो ऑथोरिटी, इसीलिए एसडीएम की रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक तहसील, एंड ही डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर होल ऑफ डिस्ट्रिक्ट, एंड डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर, डिप्यूटी, सॉरी, डिविजनल कमिश्नर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर 5, 6, 7, 4, 3, whatever number of districts are there in his commissionerate. Okay. The means of compulsion. Means of compulsion at his disposal are strictly limited. Or वो किस तरह से employment होंगे legitimate are clearly defined. So जो भी उसके पास चीजें हैं करने के लिए, वो लिमिटेड हैं, और उनको कहां पर लगाना है वो भी लेजिटिमेटली क्लियरली डिफाइंड है, किस जगह पर क्या मैन फोर्स, किस ऑफिसर को क्या तरीके अपनाए जाएंगे, दीज ऑल आर वेरी वेरी क्लियरली डिफाइंड, ठीक है। एंड एवरी ऑफिशियल एंड एवरी ऑफिस इज अ पार्ट ऑफ हायरार्की ऑफ ऑथोरिटी। सो हायरार्की ऑफ ऑथोरिटी फ्रॉम द, यहां पर सीडीओ है, यहां पर बीडीओ है, यहां पर विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर है, बीडीओ है, कोई और भी हो सकता है, यही सबसे डेवलपमेंट में तो नीचे है, ठीक है। तो ये क्या है, हर कोई एक हायरार्की में है और ऑथोरिटी ऊपर से नीचे फ्लो हो रही है। हायर ऑफिशियल्स और ऑफिसर्स क्या करते हैं, सुपरविजन करते हैं, और नीचे वालों को राइट टू अपील होती है। अब इसका मतलब क्या है कि हायर
ऑफिसेज में बैठे हुए लोग सुपरविजन कर रहे हैं, मतलब दे आर दे डू नॉट गो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, मतलब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है डीएम साहब, दे डू नॉट गो ऑन टू फील्ड एवरी डे, ठीक है, हफ्ते में एक आध बार वो किसी बड़ी चीज में जाएंगे, वहां पर उनकी जरूरत ही नहीं होती। कहां पर होती है उनकी जरूरत? जैसे बहुत बड़ा कुछ इंसिडेंट हो जाए, कहीं पर 3 मर्डर हो गए, कहीं पर दंगा हो गया, रोड ब्लॉक में बस का एक्सीडेंट हो गया, 4-5 लोग डाइड, सो नाउ दिस इज अ बिग थिंग एंड टू डिफ्यूज द टेंशन ही और शी विल गो, बट दे डू नॉट स्टेप आउट मच, दे आर डूइंग सुपरविजन फ्रॉम देयर ओन ऑफिस। एंड इफ समबडी हैज डन समथिंग रॉन्ग, सो दे वुड बी पनिश्ड, and if the punishment is more than the wrong they have done, then they have a right to appeal. Sir, I was not responsible for this crime or this corrupt activity, actually it was not me, it was somebody else, or it was a plan, it was a conspiracy, and whatever, right? So they right to appeal hai, इन्होंने इनको suspend कर दिया, so he has right to appeal, कि sir मैं अपने जवाब में ये कारण बताओ notice, ठीक है, दिया जाएगा, बताइए आपको क्यों ना अब वर्तमान पद से सस्पेंड कर दिया जाए, तो आप फिर जवाब देंगे, एनीबडी ही और शी गिव्स, ठीक है, ऐसे होता है राइट टू अपील। इज दैट क्लियर टू एवरीबडी? आई होप इट इज क्लियर, राइट? कैन यू कंफर्म? कोई दिक्कत परेशान? हाँ, क्लियर है? डेफिनेशन फॉर्म में क्या चीज? डेफिनेशन फॉर्म में राइट टू अपील, राइट टू अपील इज अ राइट दैट हैज बीन गिवन टू द लोअर फंक्शनरी ऑफ द इन द ब्यूरोक्रेसी एंड दे कैन अपील अगेंस्ट एनी ऑर्डर विच दे डोंट थिंक इज राइट। If any order which they think, any activity, disciplinary action which they think is not matching the amount of bad thing they have done or the mistake they have made, so they have a right to appeal. Right to appeal is a right for the lower functionary to appeal against any action that he or she sees is more than the required for any mistake. Yeah, right to appeal is a right. To appeal against any misconduct if they find have been done on them. Is that okay? Right? It is a right given to lower functionary to appeal against any order of senior which they find is not right. Okay? So, official do not own the necessary resources. ड्यूटीज के लिए चाहिए, ठीक है, पर उसकी अकाउंटेबल तो होंगे, ये ओनर नहीं है। और अच्छा, ये तो हमने बात कर ली, हाँ, ये तो हमने जब बात कर रहे थे फीचर्स की बात कर ली। ऑफिसेज कैन नॉट बी फिल्ड बाय इनकम्बेंट्स एज अ प्राइवेट प्रॉपर्टी सोल्ड या इनहेरिटेड। तो कोई भी, यू कैन इमेजिन दिस बाय ऐसा कि कोई भी CMO है, चीफ मेडिकल ऑफिसर है या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, अब वो ऐसा नहीं है कि इनके जो बेटे हैं या बेटियां हैं आके कर लें कि मेरे पापा यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है तो आई हैव अ राइट टू बी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। नो, ये प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है, दे कैन नॉट बी सोल्ड, दे कैन नॉट बी इनहेरिटेड। रिटन डॉक्यूमेंट के अनुसार एडमिनिस्ट्रेशन होता है, ये है एक और प्रॉपर्टी, ठीक है। और क्या फीचर्स हैं इसके? ये फीचर्स हैं कि द स्टाफ मेंबर्स आर पर्सनली फ्री, दे मे डू व्हाट एवर दे वांट टू डू पर्सनली इन पर्सन कैपेसिटी फ्री, ठीक है, और दे आर ऑब्जर्विंग ओनली इन पर्सनल ड्यूटीज ऑफ देयर ऑफिसेस। जब वो पोजीशन पे आते हैं तभी क्या है, वो उस फंक्शन में है, पर्सनली कोई कुछ भी करे जाके, हाँ, मतलब डिसिप्लिनरी लॉज हैं,
जैसे अभी रिसेंटली क्या तुमने ऐसा सुना था, हैव यू हर्ड कि एक इफ आई एम नॉट रॉन्ग छत्तीसगढ़ में या झारखंड में ऑफिसर थी, तो वो डांस कर रही थी महिलाओं के साथ, तो लोगों ने somebody raised this कि how can a divisional commissioner dance? Then there was one women officer in Kerala cadre and her husband is some state congress leadership role in state congress politics, right? So she was she carried her baby, her boy child with her in a conference somewhere. So that again right was question was raised. ठीक है, एक चीज. फिर देर इज डेफिनेटली फॉर एटलीस्ट ब्यूरोक्रेट्स इन इंडिया, वॉट एवर यू डू इन प्राइवेट लाइफ ऑल्सो मैटर्स. ठीक है, अदरवाइज बेसिकली इम्पर्सनल ड्यूटीज का ही सिद्धांत है. ठीक है, वैसे तो देर इज अ कॉन्ट्रैक्ट, द कॉन्ट्रैक्ट इज दैट यू हैव बीन रिकमेंडेड बाय यूपीएससी, अगर इंडिया के सेंस में बोलूं, एंड यू हैव टू वर्क सो एंड सो. इफ यू विल नॉट वर्क और डू करप्शन, दे विल थ्रो यू आउट, यू विल बी फायर्ड. फॉर एन एग्जाम्पल, लेट मी टेल यू, this government, the Modi government has fired more than 50 IAS, IPS and IRS officers has been fired from service, premature retirement. ठीक है, number one. Number two, I was reading now some of the states are, जैसे मैं देख रहा था उत्तर प्रदेश में, one of the DSP was made sub inspector because he was caught accepting a bribe. 3 or 4 SDM were made tehsildars, कुछ भी हो सकता है. ठीक है, तो और एक उनको अथॉरिटी जो डेलीगेटेड होती है उसके अनुसार ही दे हैव टू वर्क, इम्पर्सनल रूल्स के अनुसार. और लॉयल्टी, हाउ गुड दे कैन डू देयर ऑफिशियल ड्यूटी, दैट इज द चेक ऑफ द लॉयल्टी. ठीक है, हिज अपॉइंटमेंट एंड जॉब प्लेसमेंट डिपेंड्स अपॉन हिज प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन. सो ओवर हियर यू सी, यू क्वालिफाइड यूपीएससी, ठीक है, यू बिकम आईएएस ऑफिसर. व्हाई? बिकॉज एनी अपॉइंटमेंट और जॉब प्लेसमेंट डिपेंड्स अपॉन द पर्सन प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन. देर आर प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन फॉर एवरी सर्विस, राइट? सो फॉर इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस, इट इज ग्रेजुएट इन इंजीनियरिंग सर्विस. फॉर बेसिकली फॉर यूपीएससी ऑल इंडिया सर्विसेज, देर इज दिस दैट यू हैव टू बी ग्रेजुएट, not in particularly in engineering, not in particularly engineering, but you have for Indian Forest Service, you have to take two of the, science stream, okay? Then there could be Indian Economic Service, Indian Geological Service, they all have their criteria decided, right? So there is professional qualification. Or his administrative was a full-time occupation, you cannot be two things. You cannot practice if you are lawyer, if you are law graduate and you have become IAS officer. Now you cannot have, I am IAS also and I'll go to somewhere to practice my law also. This cannot happen. Okay? So do remember, if you are doctor, so you can only be IAS officer, not doctor. Yes, you can help. If somebody is dying, if somebody is in pain, if somebody is under some health problem, then definitely somebody help could be expected from the doctors, right? Okay, even if they are IAS officers, so that is also a duty. Regular salary, career advancement, ye kya hota hai, regular salary ke hote hain aur prospects hote hain career advancement mein. So you are district magistrate, you are IAS officer, theek hai, district magistrate pe ho, fir district commissioner ban jaoge, fir अंडर सेक्रेटरी बन जाओगे, ठीक है, फिर डेप्यूटी सेक्रेटरी बन जाओगे, फिर जॉइंट सेक्रेटरी बन जाओगे, फिर एडिशनल सेक्रेटरी बन जाओगे, फिर सेक्रेटरी बन जाओगे, है ना? सो अब क्या है, और हो सकता है कैबिनेट सेक्रेटरी भी बन जाओ, और उससे पहले स्टेट में चीफ सेक्रेटरी बन जाओ, राइट? वो पॉसिबिलिटी है. सो यहां पर रेगुलर सैलरी आती है, वेजेस होते हैं डेली के, और सैलरी होती है मंथली, ठीक है, तो मंथली सैलरी आएगी रेगुलरली. क्लियर कट हायरार्की ऑफ ऑफिशियल्स है, ये मैं बात कर ही चुका हूं आपको. और यूनिफाइड कंट्रोल और डिसिप्लिनरी, एक क्या है, डिसिप्लिनरी सिस्टम के अंदर है, यूनिफाइड कंट्रोल है, ऊपर से नीचे से ऊपर तक कंट्रोल है, कोई भी गड़बड़ सड़बड़ करता है, दे हैव टू फेस डिसिप्लिनरी एक्शन, ठीक है.
और ये हो गए फीचर्स, ये हो गए आपके फीचर्स ऑफ लीगल रैशनल ब्यूरोक्रेसी, ठीक है। इसके अलावा कुछ और एलिमेंट, सर्टेन एलिमेंट्स और वेबेरियन ब्यूरोक्रेसी और भी हैं। इम्पर्सनल ऑर्डर, इम्पर्सनल ऑर्डर का मतलब है देयर इज, इट इज नॉट टू यू और योर सबऑर्डिनेट एज अ पर्सन, द ऑर्डर्स आर कमिंग एंड यू आर पासिंग द ऑर्डर्स बिकॉज द पोस्ट इज देयर, पर्सन एंड पोस्ट आर वेरी डिफरेंट, ठीक है। यू आर ऑक्यूपाइंग दैट पोस्ट, दैट इज वाई द ऑर्डर इज कमिंग टू यू, ओके। So there are rules, set of rules that everybody has to obey. Sphere of competence hai. You have been given charge of something. Sphere of competence says you are DSP. Now you cannot work and go to, you cannot do work of SDM, right? Because you do not, you are not competent enough. You got selected into DSP, not SDM. And there is sphere of competence is also about basically specialization of function. Specialization of function bhi hai, division of labor bhi hai. Division of labor, specialization of function. Yehi kaam kaun keh raha tha? F.W. Taylor bhi aisa hi kuch keh raha tha. Toh yahan bhi ye baat aapko sphere of competence, jahan par you are good enough, competent enough, theek hai, wo bata raha hai. Iske alawa, hierarchy hai. Hierarchy I have already talked about, ठीक है, hierarchy है, ये तो मैं बात कर ही चुका हूँ आपसे, ऊपर से नीचे तक एक running chain of command है, separation of personal and public ends, इसकी भी बात कर चुके हैं, writing document, all communication, are through written document, written docs, WhatsApp किया, इसका कोई WhatsApp का कोई वो नहीं है, ठीक है, बट WhatsApp को, WhatsApp के मैसेज को आपने रीड किया, वो अब इंडियन कोर्ट्स मान लेते हैं कि दैट इज इक्वल टू दैट यू हैव गॉट द नोटिस, राइट। क्या होता है कि सम ऑफ द पीपल आर ऑलवेज डिफाइंग एंड ट्राइंग टू रन अवे फ्रॉम गेटिंग सरकारी नोटिसेस, सो देयर वाज दिस नाउ प्रैक्टिस in courts that if somebody gets a order summon by a WhatsApp and he or she sees it, right, that is equal to a regular summon. Haan, blue tick hai, theek hai, aur main pata karke bata dunga, mujhe pata hai ye, I know somebody told me this, ठीक है, ब्लू टिक ही होना चाहिए तभी होगा, ठीक है, और मैं कल पता करके बता दूंगा, ठीक है, चलो खैर। तो वैसे तो रिटन डॉक्यूमेंट्स है, अभी ब्यूरोक्रेसी में ऐसा नहीं होता, ब्यूरोक्रेसी में ये कोई रूल नहीं है कि ब्लू टिक आ गया तो, ठीक है, एक चीज, और वहां तो यही है कि यू हैव टू गेट रिटन ऑर्डर्स। और कैसे होता है पता है, जैसे ये एक फाइल है, तो ये अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास से आ रही है, सो वहां पर ये फाइल एक ये फाइल एक रजिस्टर में चढ़ेगी, ठीक है, वहां पर नाम लिखा जाएगा कि विच ऑफिस से चली, कहां जाना है, हु रिसीव्ड इज, हु इज द पर्सन हु इज कैरिंग दिस फाइल, ही विल साइन इट, उसको बोलते हैं डाक, सरकारी डाक, कि सर कि आपके लिए डाक आई है सर, कि अच्छा क्या आया है, कि सर ये आया है, क्या है, कि सर आपका ट्रांसफर कर दिया गया है, कहां पर, जैसे मेरा हो गया था तहसील में, ठाकुर द्वारा तहसील में हो गया सर, ओके जा रहे हैं सर, आपको और 10 दिन के लिए बुला लिया गया है वापस डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर, क्यों, क्योंकि सर चुनाव के रिजल्ट्स आने आने वाले हैं, काउंटिंग हो रही है, तो जाओ, वहां जाना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर मैं रिसीव करता था, ओके रिसीव्ड, अब अगर मेरे से खो गया ये तो मेरी जिम्मेदारी, सस्पेंड भी हो सकता हूं अगर कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, ठीक है। सो रिटन डॉक्यूमेंट और मोनोक्रोमेटिक टाइप, मोनोक्रोमेटिक, मोनो का मतलब क्या होता है, MONO, क्या होता है मोनो, वन, और डायलॉग, जैसे अभी हम क्या कर रहे हैं, जैसे अभी मैं मोनोक्रोमेटिकली ही बोल रहा हूं, आप लोग बोल नहीं रहे हैं ना, तो वो ये हो गया मोनोलॉग्स, मैं बोल रहा हूं, डायलॉग क्या होता है, जब दोनों बोलते हैं, ठीक है। सो ये मोनोक्रोमेटिक टाइप है,
मोनोक्रोमेटिक टाइप का मतलब है सम ऑफ द फंक्शंस कैन ओनली बी परफॉर्म्ड बाय द ब्यूरोक्रेसी नोबडी एल्स नो अदर बॉडी कैन परफॉर्म दोज फंक्शंस। जैसे धारा 144 लगाना ओनली एंड ओनली ब्यूरोक्रेसी, मोनोपोली ऑफ वायलेंस डिस्ट्रिक्ट लेवल पे केवल पुलिस ही कर सकती है, गोली चला सकती है। आप या मैं जाके कहने लगे ये चोरी हो रही थी मैंने गोली मार दी साहब, पकड़े जाएंगे, ठीक है, हवा में फायर कर लो। हाँ मुझे अगर पर्सनल कैपेसिटी में कोई गोली चला रहा है मैंने मार दी, दैट इज ओके, दैट इज सेल्फ डिफेंस। मुकदमा फिर भी एफआईआर दर्ज होगी उसमें, पर वो मैं बताऊंगा सेल्फ डिफेंस में हुआ है, बरी हो जाऊंगा। बट जैसे मैंने कहा लॉ एंड ऑर्डर एडमिनिस्ट्रेशन, रेगुलेशन एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, पुलिसिंग, रेवेन्यू कलेक्शन, दे ऑल आर डन बाय ब्यूरोक्रेसी ओनली। सम ऑफ द फंक्शंस हैज बीन डाइल्यूटेड ऑफ इट, राइट। जैसे बहुत सारी पावर थी, स्टेट की पावर थी, वो स्टेट ने धीरे धीरे देना शुरू कर दिया है। जैसे यही आर्टिकल है, गवर्नमेंट बाय कंसल्टेंट कैन होलो आउट द स्टेट, कंसल्टेंट ला रहे हैं उसे क्योंकि उनकी उतनी क्या है रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, दे आर नॉट बाइंडेड बाय द कोड, दे मे लीक द इंफॉर्मेशन, दे आर नॉट देयर फॉर 30 इयर्स लाइक यू वांट टू बी, दे डो नॉट वांट टू बी अ करियर ब्यूरोक्रेट, दे आर देयर इन द बीडीओ इन द तहसील और इन द डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट बिकॉज दे हैव टू डू सम, दे आर अंडर सम ऑफ द, जैसे हरियाणा में है अभी वन ऑफ माई फ्रेंड अप्लाइड फॉर इट, ठीक है, सो दैट इज चीफ मिनिस्टर पब्लिक पॉलिसी, पॉलिसी स्कॉलर कुछ ऐसे योजना, और उसमें यही है यू हैव टू बी इन द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन फॉर 2 years एंड यू विल बी हेल्पिंग। सो क्या क्राइटेरिया था कि यू शुड बी पब्लिक पॉलिसी PhD, राइट। सो ठीक है, 80,000 रुपए तनख्वाह 2 साल के लिए पर मंथ, ओके। सो हाउ यू विल हेल्प कि आई कैन ब्रिंग चेंज, आई कैन ब्रिंग IT, आई नो हाउ टू द थिंग्स वर्क, आई नो दिस इज द मॉडल आई हैव वर्क्ड इन माय PhD एंड दिस वुड बी अप्लाइड PDS में, ऐसा करेंगे तो बचेगा, समय कम हो जाएगा। जैसे लाखीना मॉडल, हैव एवर टॉक्ड टू यू अबाउट लाखीना मॉडल, अनिल सिंह लाखीना, एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे 1980s में, ठीक है, ही सॉल्वड लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स ऑफ तहसील, कई करोड़ डॉक्यूमेंट्स को कागज इधर उधर पड़े थे उनको लोगों को की सहायता करके, लाखीना मॉडल सर्च करना आज, इसके नोट्स हैं मेरे पास, मैं दूंगा जब तुम्हें ब्यूरोक्रेसी लाखीना, ठीक है, नखीला मॉडल ऐसे सर्च कर लेना, मैं बताऊंगा, ठीक है। सो उसमें NGO वगैरह सब हेल्प करते हैं, ठीक है, NGO वगैरह ने हेल्प करी तो वो एक मॉडल बन गया, हाउ टू डू द बेस्ट वर्क इन अ ब्यूरोक्रेटिक सेटअप इन डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेटी, कैसे वहां पर इतना जो वो है डिलेज है, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं, उनको क्लियर किया जा सकता है, ओके। सो दिस वॉज द लाखीना मॉडल, ओके। सो मोनोक्रोमेटिक टाइप, the sum of the function are core of the bureaucracy, nobody else can do them, this is monochromatic type, okay, I believe this is clear, ab so ye, this was all about the bureaucracy which the Weber talked about, which Weber talked about, Max Weber ने बताया कि कोई भी जो एजेंसी है, कोई भी ऑफिस which is working on rules, regulation and people are being selected over there because of merit and they are being promoted, they get regular salary, there is disciplinary action on them, the personal space and the private space is different, there are some monochromatic function, this is bureaucracy. So now, basically, bureaucracy में क्या है कि bureaucracy में कुछ दिक्कतें भी हैं बहुत सारी, ठीक है, वो दिक्कतें क्या हैं,
वो दिक्कतें ये हैं कि ब्यूरोक्रेसी में ब्यूरोक्रेटिक पैथोलॉजीज हैं, पैथोलॉजीज पैथोलॉजीज बीमारियां, रेड टेपिज्म है। रेड टेपिज्म का मतलब है डिलेज, एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस, नीचे से फाइल ऊपर चली ऐसे, ठीक है। स्टेटस को स्टेटस को मतलब जैसा चल रहा है, ठीक है, मेंटेनेंस जैसा चल रहा है वैसे ही चलते रहने दो। चेंज एवर्जन, चेंज अवर्जन है, द ब्यूरोक्रेसी डज नॉट वॉन्ट टू चेंज, देयर इज इनर्शिया, इनहेरिटेड इनर्शिया टू चेंज, ब्यूरोक्रेसी डजंट वॉन्ट टू चेंज, इट इज अ क्लोज्ड सिस्टम, ठीक है, इट इज नॉट अ ओपन सिस्टम। एंड ब्यूरोक्रेसी मिस्टिसिज्म पे काम करती है, मिस्टिसिज्म, ठीक है, और सीक्रेसी, सीक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी क्या करती है, ब्यूरोक्रेट्स अपनी नॉलेज को मिस्टिसिज्म बनाए रखना चाहते हैं, वो शेयर नहीं करते, और यही उनकी पावर है। अगर वो सबके साथ मिलने जुलने लग जाएंगे तो वो पावरफुल नहीं रहेंगे, तो ऐसा ही है ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी इज समथिंग विच keeps itself detached from the common public. They do not mix. They keep their power as mysticism because you do not have access. You do not have access to files. You do not have access to new rules which they are doing. So, तुम्हें लगेगा यार ये क्या कर रहा है, क्या करेगा पता नहीं, कुछ नहीं, छुपा के रखेगा तुमसे, ठीक है। This is the nature of bureaucracy. Nothing to do with people. Nothing to do with all people are decent enough. All people are good, I believe. It is the nature of the system. And you are just cog in the wheel. Ab ye term aaya, cog in the wheel. Ye kya hota hai, cog in the wheel? Likh lena ye. Cog hota hai chhota sa pench, screw. So you are screw in the big wheel. अब आके तुमने देखा वो क्या खाकी बिहार डायरीज देख के तुम्हें जोश चढ़ गया, या फिर यू सॉ दिस भोकाल एंड यू आर सेइंग ओ जाके ये कर दूंगा वो कर दूंगा। देखो वो मूवीज हैं, वो वेब सीरीज हैं, ठीक है, उनमें जो दिखाया गया वो भी 100% सच नहीं है, जो जिसने लिखा है ना वो भी 100% सच नहीं है। आई नो मैनी पीपल who have written books, they are working in bureaucracy at big post, but agar aap jaake puchoge what kind of person they are, corrupt, they are corrupt, you will see that, right? So whatever is shown may not be the right picture, okay, but definitely when you are in power position you have that legitimacy, whatever you will write becomes something good, something accepted by people. अदरवाइज एक एक व्यक्ति ब्यूरोक्रेसी में कुछ ज्यादा नहीं कर सकता, यू हैव टू बी लाइक परफॉर्मिंग द सेम फंक्शन डेली अगेन एंड अगेन, ओके फाइन। सो नाउ कमिंग ऑन टू क्रिटिक्स ऑफ वेबर, अब वेबर, वेबर के कुछ चीजें तो मैंने बताई दी कि क्लोज मॉडल है, मिस्टिसिज्म है ब्यूरोक्रेसी में, चेंज ओरिएंटेड नहीं है, स्टेटस कोइस्ट है, इनहेरिटेंट इनर्शिया है टुवर्ड्स चेंजिंग, ठीक है। एंड यहां पर ये तो मैक्स वेबर है, कार्ल मार्क्स ने भी लिखा है इसके बारे में, कार्ल मार्क्स ने लिखा है कि दिस इज बेसिकली ब्यूरोक्रेसी इज द एजेंट ऑफ द बर्जुआ, द पीपल हु आर एट द अपर लेवल, बिग बिजनेस क्लास, रिच पीपल, टू सप्रेस द प्रोलिटेरियट्स, मतलब सर्वहारा, मतलब किसान मजदूरों को दबाने के लिए ब्यूरोक्रेसी होती है, ठीक है। अभी हम पर देख रहे हैं केवल और केवल वेबर ने जो लिखा है उसका क्रिटिसिज्म देख रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी एज अ होल नहीं, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी के बारे में तो बहुत लोगों ने लिखा है, पर जो वेबर ने लिखा है उसका क्रिटिसिज्म देख रहे हैं। वेबर मॉडल ऑफ ब्यूरोक्रेसी हैज अट्रैक्टेड क्रिटिसिज्म मेनली ऑन थ्री पॉइंट्स, रैशनैलिटी इन हिज मॉडल, सूटेबिलिटी ऑफ मॉडल टू द एडमिनिस्ट्रेटिव रिक्वायरमेंट ऑफ डिफरेंट प्लेसेस एंड टाइम्स,
whether the model can achieve maximum efficiency as visualized by Weber. एक चीज याद रखना, वेबर का जो मॉडल है, वेबर का जो मॉडल है दैट इज आइडियल टाइप. क्या, अब मैंने कल बताया था आप लोगों को आइडियल टाइप, इसका क्या मतलब है बताओ मुझे जरा, आवाज इंटरैक्ट करो साउंड से, बताओ आइडियल टाइप से क्या समझते हो? बताओ, चलो लिख दो. देखो ये मॉडल है, मॉडल क्या होता है, आइडियल होता है ना, पर वो जो ग्राउंड पे जाके लगता है तब पता चलता है कि ये काम कर रहा है नहीं कर रहा है. तो जो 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 वेबर कह रहे हैं कि अगर ये कंडीशंस हैं किसी भी फंक्शन में, बॉडी टाइप में, तो वो क्या है आपकी ब्यूरोक्रेसी हो जाएगी और ये मैक्सिमम फंक्शन करेगी. तो ये है आइडियल टाइप. ऐसी रेगुलराइज्ड ब्यूरोक्रेसी है नहीं, ठीक है. हाँ, दैट शुड बी फॉलोड. ऐसी, इट शुड बी लाइक दिस, प्रिस्क्रिप्टिव है. प्रिस्क्रिप्टिव है कि ऐसा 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 होगा तो बढ़िया बॉडी होगी, ठीक है. तो अब देखो यहां पर क्या बात हो रही है कि रैशनैलिटी की जो बात करी है, इसने कहा है कि ये लीगल और रैशनल है. लीगल और रैशनल है मतलब रीजन बेस्ड है, हर चीज रैशनल है, रीजन से हम कैलकुलेट कर सकते हैं. पर ऐसा जरूरी नहीं है कि रैशनैलिटी हमेशा ही क्या हो, 100% प्रेडिक्ट करी जा सके. सूटेबिलिटी ऑफ मॉडल टू एडमिनिस्ट्रेटिव और रिक्वायरमेंट ऑफ डिफरेंट प्लेसेस और चेंजिंग टाइम्स. अब ये मॉडल इंडिया जैसी चीजों में लागू नहीं होगा, पाकिस्तान जैसी जगह लागू नहीं होगा. लेके आओ, चलो मैं आप लोगों को, अगर हम सब लोग यूपीएससी क्रैक करके और चले अफगानिस्तान में, कहने लॉ एंड ऑर्डर, भैया यू हैव टू अप्लाई लॉ एंड ऑर्डर एंड यू हैव टू गिव द राइट टू द वीमेन, वुड दे एक्सेप्ट अस? टेल मी, विल द पीपल इन पाकिस्तान एक्सेप्ट, इन द अफगानिस्तान एक्सेप्ट अस? नहीं. उनके लिए ये जरूरी है कि आप किस, आप क्या अफगान, कौन से अफगान हो, ठीक है. क्या आप हजारा कम्युनिटी से हो या तुर्क हो, कजाक हो, उज़्बेक हो, ठीक है, बलोच हो, पश्तून हो, क्या हो, उनके लिए वो ज्यादा मैटर करता है. तो वहां पर क्या होता है, जिरगा. जिरगा सुना है किसी ने? जिरगा, जैसे हमारे यहाँ संसद होती है वहां जिरगा होती है. अलग अलग जो ट्राइब्स हैं उनका हेड एक बॉडी, जिरगा, ठीक है. तो वहां पर ये डिपेंड करता है तुम किस खानदान से हो, क्या तुम्हारी तुम पश्तून हो, पठान हो, ठीक है, या फिर आप उज़्बेक हो, तजाक हो, हजारा जाट हो, हजारा, ठीक है, हजारा कम्युनिटी है, शिया हो, सुन्नी हो, ये मैटर करता है. ये नहीं को कोई एग्जाम क्रैक कर लिया तुमने, वहां आर्टिकल 16 कोई नहीं है, ठीक है, याद रखना, ठीक है. सो एंड जो अमेरिका का और जो वेबर जर्मन जो व्यक्ति है वो जिसकी बात कर रहे हैं, वो इंडिया में लागू नहीं होगा. बहुत सारी चीजें नहीं होती इंडिया में, जाती है, धर्म है, there are many things जो कि ब्यूरोक्रेसी 100% लागू नहीं करा पाती. सारे फंक्शन थ्योरी ब्यूरोक्रेसी के 100% सक्सेसफुल है इंडिया में, इसका एक और कारण है, ठीक है. तो ये है, और एडमिनिस्ट्रेट डिफरेंट प्लेसेस और डिफरेंट टाइम्स में, कहीं पर ये जब मॉडर्न सोसाइटी है वहां तो सही है, जहां मिडिवल सोसाइटी जैसे सिस्टम है, जैसे आपका अफगानिस्तान की मैंने बात करी, अफगान हो गए, सोमालिया हो गया, युगांडा जैसे देश हो गए, ठीक है, वहां पर अभी भी लोग 400 साल पहले की दुनिया में जी रहे हैं, आप ब्यूरोक्रेसी लगा ही नहीं पाओगे वहां पर, ठीक है. और वेदर द मॉडल कैन अटेन मैक्सिमम एफिशिएंसी, अब ये वेबर तो कह रहे हैं कि मैक्सिमम एफिशिएंसी आ जाएगी जी, ठीक है, अगर ये काम कर लो, देयर शुड बी सेपरेशन, देयर शुड बी रूल बाय द कमांड्स, देयर शुड बी हायरार्की, देयर शुड बी एनी कम्युनिकेशन इन रिटन, तो चीजें अच्छी होंगी ऐसा कह रहे हैं. पर ये भी है कि मैक्सिमम एफिशिएंसी आएगी या नहीं आएगी. कोई लोग कह रहे हैं भाई देखो ऐसा है कि हमारे जब तक बड़े नहीं कहेंगे हम नहीं मानेंगे आपकी बात, आप लॉ पे कुछ भी करते रहो, कोई कागज हमारे पे काम नहीं करता, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है. तो बहुत सारे सोशल साइंटिस्ट हैं, ज्यादातर सोशियोलॉजिस्ट हैं, जिन्होंने
वेबर के मॉडल को क्रिटिसाइज किया है. तो क्या है वो, रॉबर्ट मर्टन एंड अदर सोशियोलॉजिस्ट क्या कह रहे हैं. जैसे रॉबर्ट मर्टन एक सोशियोलॉजिस्ट है, ठीक है, और ये क्या कह रहे हैं, क्वेश्चन द रैशनैलिटी ऑफ लीगल रैशनल मॉडल ऑफ वेबर एज इट प्रोड्यूसेस सर्टेन डिसफंक्शनल कॉन्सिक्वेंसेस. इन्होंने कहा ये जो लीगल रैशनल मॉडल है इससे डिसफंक्शनल कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं, क्योंकि ये बहुत ही क्या है, रिजिड है. दिस इज रिजिड, दिस इज हायरार्की लेडन, हायरार्की है इसमें. ये क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, देयर इज नो फ्लेक्सिबिलिटी, लैक ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी, या फिर नो फ्लेक्सिबिलिटी लिख लो, लैक ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी है इसमें, फ्लेक्सिबिलिटी तो है ही नहीं इसमें. सो डिसफंक्शनल है, मतलब फंक्शन को गड़बड़ कर देता है, ठीक है, डिसफंक्शनल है, उल्टा हो जाता है, ऐसा कहना चाह रहा है, ठीक है. टू मर्टन द स्ट्रक्चर, जो रॉबर्ट मर्टन को क्या कह रहा है, स्ट्रक्चर स्पेशली हायरार्की और रूल्स, जो वेबर के सेंस में, वेबर इज सेइंग कि दीज आर रैशनल रूल्स, कैन इजिली जनरेट कॉन्सिक्वेंसेस विच आर एट ऑल नॉट एक्सपेक्टेड और दे आर रादर डेट्रीमेंटल टू द परफॉर्मेंस या ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, राइट. सो रॉबर्ट मर्टन का क्या कहना है, रॉबर्ट मर्टन ये कह रहा है कि जो हायरार्की की बात कर रहे हैं ना मैक्स वेबर, दैट हायरार्की डजंट मेक सेंस, देयर आर टू रिजिड रूल्स एंड रादर इट विल ब्रिंग प्रॉब्लम. ये जो रैशनैलिटी है, ये जो ये अनएक्सपेक्टेडली और डिसफंक्शनल चीजें कर देती है, इट इज नॉट हेल्पिंग आउट, रादर इट इज अ प्रॉब्लम. ओके ओके, सो प्रोवाइड अ मोर सोफिस्टिकेटेड विंडिकेशन ऑफ व्यू देन ब्यूरोक्रेसी मींस इनएफिशिएंसी. और इन्होंने अपने कहा कि भैया ऐसा ही नहीं है, और इन्होंने और भी गलत, मतलब और भी क्रिटिसाइज किया, और मोर सोफिस्टिकेशन विंडिकेशन, मतलब और भी जो आरोप लगाए उसमें कहा ब्यूरोक्रेसी मींस इनएफिशिएंसी. बेसिकली जो वेबर कह रहे हैं कि रिजिडनेस होनी चाहिए, हायरार्की होनी चाहिए, रूल्स होने चाहिए, रेगुलेशंस होने चाहिए, ओनली रिटन कम्युनिकेशन एक्सेप्टेड होना चाहिए, दे ऑल ब्रिंग इनएफिशिएंसी, दे आर रादर रीजन फॉर डिसफंक्शनल वर्किंग ऑफ द ब्यूरोक्रेसी, राइट. सो दिस इज वॉट इट मीन्स. इज इट क्लियर, आर यू एबल, आपको क्या लगता है, ज्यादा रूल्स रेगुलेशन खराब होते हैं अच्छे होते हैं? कुछ नहीं लगता है? कुछ तो बोलोगे, ये तो डायलॉग नहीं है, तो मोनोलॉग हो रहा है. बताओ बताओ, आर यू देयर? आपको नहीं लगता कि ज्यादा रूल्स रेगुलेशन से इंडिया का भी प्रोग्रेस रुका है? सो तभी तो हमारे यहां एलपीजी रिफॉर्म्स भी लाए गए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन. और अगर अगर क्रिटिसिज्म ऑफ, हाँ, डिपेंड ऑन द गवर्नमेंट, बट इरिस्पेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट ऑल्सो, देयर आर मेनी ऑफ द राइटर्स हु हैव क्रिटिसाइज्ड द ब्यूरोक्रेसी इन इंडिया, एंड देयर आर मेनी ऑफ द रीजंस कि ब्यूरोक्रेसी हैज नॉट बीन एबल टू बिकम अ चेंज एजेंट, रादर देन दे आर द सेम, दे आर कंटिन्यूइंग द सेम वैल्यू सिस्टम दैट दे इनहेरिटेड फ्रॉम द ब्रिटिश, व्हिच वाज rather creating India as a police state rather than a welfare state, service state या welfare state नहीं बना पाए, police state है. यहाँ police प्रशासन को देख के लोगों को डर लगता है भाई, people are frightened to see a police, ठीक है, and people think oh this is power, no this is not power, people are misusing the power, ठीक है, it is not the thing to be celebrated if a common man is feeling frightened by the same public servant who said that I will serve people, then it is a shame. But this is a reality, isn't it? ठीक है, तो पुलिस का फोन आ जाए तो लोग घबराते हैं, अवॉइड करते हैं, बिकॉज पुलिस क्या करेगी या प्रशासन क्या करेगा, उनको परेशान करेगा, ठीक है. और अगर सुप्रीम कोर्ट ने भी ऑर्डर कर रखा है ये तो, कि जैसे अगर किसी एक्सीडेंट होते हुए देखा किसी ने, ठीक है, एंड दे वेंट टू हेल्प आउट, रादर दे वर टॉर्चर्ड कि थाने में आओ, अपना बयान दर्ज करो, तिबारा आओ,
चौबारा आओ, कम टू कोर्ट, गिव योर बयान, तो पीपल रन अवे. तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इफ समबडी इज देयर एंड एज अ गुड समेरिटियन, मतलब गुड नागरिक, ही और शी इज हेल्पिंग आउट, दे शुड नॉट बी टॉर्चर्ड, राइट? सो दे टू मच ऑफ रूल्स रेगुलेशन मे बी डेट्रीमेंटल, रादर दे मे बिकम डिसफंक्शनल rather than bringing in efficiency. So this is what it is, okay? Then there are other scholars also, Philip Selznick, Robert Merton and Selznick ने फिर कहा है, Talcott Parson कुछ कह रहे हैं, ठीक है? तो ये Philip Selznick, Merton, Talcott Parson, they all have been sociologists in American universities. Philip Selznick बर्कले में सोशियोलॉजिस्ट थे, प्रोफेसर बर्कले, ठीक है, यूनिवर्सिटी. सो एंड अदर्स आल्सो, सो दे आर सोशियोलॉजिस्ट, दे आर नाउ चैलेंजिंग द ब्यूरोक्रेसी एफिशिएंसी क्लेम ऑफ द मैक्स वेबर. मैक्स वेबर हिमसेल्फ वाज अ सोशियोलॉजिस्ट. सो Philip Selznick क्या कह रहे हैं, डिविजन ऑफ फंक्शंस की बात कर रहे हैं इन एन ऑर्गेनाइजेशन. सो वो कह रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशन है ये, ठीक है, बिग ऑर्गेनाइजेशन है, टॉप, इसमें डिवीजन ऑफ फंक्शन हो जाने चाहिए, ऐसे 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 1 2 3 4. अब ये क्या कह रहे हैं कि जब भी, अब इसको यू कैन अंडरस्टैंड कि ये, अगर मैं ये बात करूं कि ये है एसएसपी और इसके नीचे है डीएसपी 1, डीएसपी 2, डीएसपी 3, 1 2 1 3, डीएसपी 3. अब ये क्या कह रहे हैं कि जब पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशन को हम सब यूनिट्स में डिवाइड कर देते हैं तो दे सेटअप देयर ओन गोल्स. अब इनके अपने गोल्स हो जाते हैं, सब गोल्स, एंड दे मे बी वेरी एंटाई टू द गोल्स ऑफ ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन. वेन एवर देर इज टू मच ऑफ डिविजन ऑफ सब यूनिट इन टू सब यूनिट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, दो सब यूनिट ट्राई टू वर्क एज इंडिपेंडेंट बॉडीज, एंड दैट इंडिपेंडेंस सीकिंग बिहेवियर ऑफ देम may result into having the subunits having different goals as compared to the total organization which they are part of, right? So ye hai iska matlab, okay? Iske alawa Merton aur Selznick ne ek saath mein likha. Yes, anything you want to say, Kaniz? Yes, Kaniz, no sir, by mistake sir. Acha acha, koi baat nahi, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, ओके. तो हाँ, सो यस, सो टू मच ऑफ सब यूनिट में अगर हो जाएगा, सो दैट वुड ब्रिंग डिफिकल्टी. और ये कह रहे हैं Merton एंड Selznick कह रहे हैं कि जो ये मैक्स वेबर ने कह दिया है, फॉर्मल स्पेसिफिकेशन ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का आउटलाइन किया है, ये इनसफिशियंट है, क्योंकि इन्होंने जो कहा है ये तो आइडियल टाइप है, ये तो आइडियल टाइप की बात कर रहे हैं कि विल इनफैक्ट बिहेव. ये क्या, या ये क्या प्राइवेट और पब्लिक प्रॉपर्टी अलग अलग हो पाएगी? हर कम्युनिकेशन बाय पेपर वर्क हो पाएगा? मैंने खुद देखा है हर कम्युनिकेशन पेपर वर्क नहीं होता है. जैसे आप, जैसे मैं रियल टाइम एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है, आपसे कोई गलत काम कराना चाहता है तो आपको पेपर नहीं भेजेगा वो. आप नए नए एसडीएम गए हो, ठीक है, पहली पोस्टिंग पे डीएम, मतलब आईएएस बन के एसडीएम पोस्टिंग हो गए, आपको कमिश्नर चाहता है कि आपसे एक काम करा ले, कोई लैंड है उसका म्यूटेशन करा ले. म्यूटेशन मतलब एक नाम से दूसरे नाम पे ले जाना. अब आपको ये नहीं कहेगा कि डियर मिस्टर अनुज, डियर मिस्टर प्रखर, या डियर मिस कनीज, मिस हिमानी, मिस्टर सिंह एंड अदर्स, You please do a this mutation. ना, ये नहीं कहेगा. वो फोन कराएगा किससे? अपने पेशकार से, कि सर आपको ऐसा ऐसा करने को कहा है. अब आपकी हिम्मत नहीं है कि जाके कमिश्नर को बात कर लो, पर ठीक है, कहा है तो क्या हो गया, ये कम्युनिकेशन है, ये पेपर के थ्रू तो नहीं हुआ, पर फिर आप डिनाई कर सकते हैं कि नहीं, मैं नहीं करूंगा, ठीक है. वो आपसे थोड़ा नाराज होगा, होने दो, 6 महीने आप फिर वापस चले जाओगे एकेडमी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ओके. सो पर ऐसा कई बार छोटे स्तर पे जो लोग होते हैं उनसे जबरदस्ती कराया जाता है,
ऑफिसर्स लोग किसी और को बताते हैं कि साहब ने ये कहा है ऐसे करो, एंड दे हैव टू डू एंड दे डू करप्शन इसी में, क्योंकि अल्टीमेटली आईपीएस ऑफिसर्स कैन नॉट बी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर. इन्वेस्टिगेशन तो केवल सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर ही करते हैं, ऊपर से दबाव बनाया जा सकता है और ऐसा होता है. ठीक है, चलो खैर. द ऑफिशियल्स हैव देयर ओन कैरेक्टरिस्टिक, और मतलब ये टोटली इस बाउंडेड रूल्स में रखना ऑफिशियल्स को, ठीक है, वो संभव ही नहीं है, बिकॉज दे हैव देयर ओन कैरेक्टरिस्टिक. सम ऑफिशियल्स लाइक डांसिंग, सम लाइक डूइंग समथिंग, सम लाइक डूइंग समथिंग. एवरीबडी इज पर्सनैलिटी, ठीक है, एंड समटाइम्स देयर इज दिस फ्रिक्शन अमंग द रूल्स दैट आर रिक्वायर्ड इवन इन इंडिया. 1954 सिविल सर्विसेज रूल्स जो हैं, ठीक है, वहां पर दिक्कत हो जाती है तो बहुत सारे ऑफिसर सस्पेंड भी हो जाते हैं. रिसेंटली आपको एग्जाम्पल पता ही है. ठीक है, टैलकॉट पार्सन अनदर सोशियोलॉजिस्ट क्वेश्चन द इंटरनल कंसिस्टेंसी ऑफ वेदर आइडियल टाइप ऑफ ब्यूरोक्रेसी के, वेबर के. इंटरनली वो क्या ऐसी वास्तव में काम कर पाएगी? ठीक है, इंटरनली क्या वो अगर अलग अलग जगहों पे उसको लगाया जाए डेवलपिंग डेवलप्ड और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में, सो वेदर उसकी जो इंटरनली है क्या हायरार्की मानेंगे लोग? क्या वो सेपरेशन ऑफ पब्लिक एंड प्राइवेट स्फेयर मान पाएंगे, स्फेयर ऑफ कॉम्पिटेंस मान पाएंगे? तो ये भी क्वेश्चनिंग है. ठीक है, सो अब सो पीटर ब्लाउ क्या कह रहे हैं, वेबेरियन cannot be applied to different places and different times. ठीक है, ये भी बात हो गई. और rational administration को हमें दोबारा देखना होगा, इसका मतलब क्या है. अब पीटर ब्लाउ कह रहे हैं the attainment of organization objective depends on perpetual change in the bureaucratic structure. अब ये भी कह रहे हैं कि because the situation, the environment is continuously changing. Environment is changing. ठीक है, एनवायरमेंट इज चेंजिंग, सो ब्यूरोक्रेसी हैव टू ऑल्सो चेंज, एंड ब्यूरोक्रेसी इज अ फंक्शनरी दैट डज नॉट वांट टू चेंज. ठीक है, और कह रहे हैं एफिशिएंसी कैन नॉट बी गारंटीड बाय टेथरिंग द ऑफिशियल टू द सेट ऑफ रिजिड रूल्स. क्या होता है, जैसे यहां से ये जो है टेथरिंग होती है, टेथरिंग किसी भी चीज को बांध देना, जैसे आपने एक एनिमल को यहां बांध दिया, वो एनिमल यहीं घूम रहा है. ठीक है, दिस इज व्हाट वी कॉल इन हिंदी खूंटा, राइट, वहां से बांध दिया और एनिमल इसके चारों ओर चक्कर लगा रहा है. तो अब ऐसे अपने रिजिड रूल्स लगा दिए अपने ऑफिशियल्स को, जरूरी नहीं है उससे एफिशिएंसी आए, क्योंकि वो they will find a way to delay, they will find a way to not take action, no action. So this is not a 100% proof that you will be able to do that, right? Okay, efficient administration is possible only kab, yehi keh rahe hain Peter Blau, ki jab individual apne ko identify karega purpose of organization se, jab aapke andar ya koi bhi bureaucrat jo jaate hain unke andar desh seva ka, jan seva ka bhav hota hai, tabhi somebody can become Ashok Khemka, tabhi somebody can become Sanjeev Chaturvedi, right? Not everybody can do that. Otherwise, people become somebody else. They become corrupt and then ED attaches their property. Day before yesterday also, or yesterday, 83 crore rupees property of Miss Singhal from Jharkhand cadre has been attached. ठीक है, तो ऐसा ही होगा अगर लोग purpose of the organization से अपने को match नहीं कर पाएंगे. To adopt his behavior to his perception of changes circumstances. Ye bhi, if environment is changing, then the officer of the personnel of bureaucracy have to change according to the demanded circumstances. Right? So is that clear? Ye aapko criticism samajh mein aa raha hai, bachcho? Clarity hai yahan par? Yes, sir. Okay. ठीक है, अब ये कई लोग इस चीज को कई लोग कह रहे हैं यहां पर, क्या कह रहे हैं, नॉन सुटेबिलिटी टू नॉन वेस्टर्न इकोलॉजी. ये जो टर्म है इकोलॉजी,
जब whenever this term ecology will come in public administration, do remember it does not means trees, animal, grass, endangered species, oxygen, water, no. It means administrative system. It means society. It means caste, religion, rights of women, gender, how power is seen. ठीक है, तो ecology देख लो, India, USA, अफगानिस्तान, चाइना, यहां सोसाइटी अलग अलग है बहुत. ठीक है, सोसाइटी बहुत अलग है. यूएसए में जो चीजें हो रही हैं यहां नहीं हो सकती. यूएसए में किसी को पता ही नहीं है कि ऐसी भी चीज होती है कि कास्ट क्या होता है भाई, कि तुम यू वेंट टू अ न्यू डिस्ट्रिक्ट एंड यू बिकेम अ एसडीएम एंड देयर इज अ लीडर हु इज ऑफ योर कास्ट, then he would be happy, he would be giving you every type of support so that you can work. Now you went to another district, over there somebody, people are of different caste or religion, you may face little bit of problem. Yeah, at least your orders would not be taken that seriously. Aisa bhi hota hai, aisa vastav mein hota hai. Theek hai, aisa bhi hota hai. Theek hai, to यहां पर रिलीजन, कास्ट और पावर को कैसे देखा जाता है इंडिया में, यूएसए में, अफगानिस्तान में, चाइना में अलग है. यही इकोलॉजी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में यही इकोलॉजी है. तो वेस्टर्न इकोलॉजी में जो चीजें काम कर रही हैं, स्पेशलाइजेशन का फंक्शन, वो हो सकता है इंडिया में काम ना करे. यहां तो ऐसी एग्जाम्पल है ना, अगर आप लोग तो गाँव में पता नहीं गए हो या नहीं गए हो, लेट मी टेल यू, ये वहां पर पंचायत होती है, पंचायत जुडिशरी का भी काम कर रही है. ये जो चुनी हुई पंचायत है ये नहीं, ठीक है, सरपंच वाली नहीं, 73rd 74th अमेंडमेंट नहीं, धार्मिक पंचायत, पंच जी, कैसे कैसे ऑर्डर दे देते हैं वो. एक somebody has raped a woman, तो दे विल गिव एन ऑर्डर कि ओके somebody, जैसे ऐसे ऑर्डर पाकिस्तान में तो बहुत ही होते रहते हैं, somebody raped a woman of one family, then to compensate that, women from a family of the accused would be raped by the another family. Wow. So ye koi hai ki 400 joote maarne ki saza de di, ye koi saza hai? Theek hai, so aisa bhi dekhne ko milta hai. So ye jo western ecology mein hai, wahan to ye niyam kanun lagte hain, par aur jagah ye niyam kanun sahi kaam nahi kar rahe hain. Theek hai, so ye hai aapka, mera kehne ka matlab. ओके, अब इसी बात को कितने सारे लोग कह रहे हैं, रॉबर्ट प्रिस्टस कह रहे हैं, विलियम डेनले कह रहे हैं, जोसेफ ला पलम्बारा कह रहे हैं. ठीक है, रॉबर्ट प्रिस्टस क्या कह रहे हैं, वेबर कॉन्सेप्ट ऑफ ब्यूरोक्रेसी मेक्स इम्प्लिसिट अजम्पशन अबाउट ह्यूमन मोटिवेशन, कि रफ अंडरलाइनिंग अजम्पशन करते हैं, रफ अजम्पशन करते हैं, विच आर नॉट नेसेसरली वैलिड इन नॉन वेस्टर्न कंट्रीज. ह्यूमन मोटिवेशन जैसे सैलरी है, कि सैलरी मिलेगी, प्रमोशन मिलेगा, अच्छा आप जाके जरा क्या हो नाइजीरिया में पायरेट्स को, सैलरी दूंगा प्रमोशन दूंगा, चलो मेरे लिए काम करो. नो, यू आर नॉट फ्रॉम माई ट्राइब, आई वॉन्ट वर्क फॉर यू, नो, राइट. एंड पीपल दे मे हैव वेरी डिफरेंट आस्पेक्ट्स ऑफ अचीवमेंट. In some society, achievement is not always by meritocracy. It is to in whose blood. अरे भैया, लैंग्वेज नहीं समझते हैं तो क्या हो गया, कोई तो समझता है. अगर तुम्हें उनकी भाषा बोलनी आ जाए तब भी वो तुम्हारी बात नहीं मानेंगे. For them, their clan, their people are more important. And in different society, अचीवमेंट इज व्यूड डिफरेंटली. जैसे इंडिया की सोसाइटी में देखो, इंडिया की सोसाइटी में क्या है, जो सब कुछ त्याग देता है, जो फकीर बन जाता है वो बाबा बन जाता है. गांधी जी को देख लो, गांधी जी एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से ही तो थे, पिताजी दीवान थे स्टेट में, मतलब होम मिनिस्टर टाइप के, और उस आदमी ने अपने को बिल्कुल धोती कुर्ते में लगाया तो गांधी बाबा हो गया वो, समझ रहे हो.
इंडिया की सोसाइटी में जो विरक्त हो जाता है, जो सन्यासी हो जाता है, वो महान है। गौतम बुद्ध को याद करते हैं हम, महावीर जैन को याद करते हैं, लॉर्ड रामा को याद करते हैं, कबीर को याद करते हैं, क्यों मीराबाई को याद करते हैं, गुरु नानक को याद करते हैं। ये सब कोई बहुत पैसे से और ऐसे ऐसे करते थोड़ी घूमते थे, इन्होंने सब कुछ त्यागा ना। हमारे यहाँ ये चीज है, ठीक है। तो बाबा कल्चर है हमारे यहाँ, या त्याग को हमारे यहाँ सबसे ऊपर रखा गया है। दैट मे नॉट, पीपल मे नॉट वर्क अकॉर्डिंग टू ओनली सैलरी, वेजेस, प्रमोशन, दे मे हैव सर्टेन अदर क्राइटेरिया ऑल्सो। यही कहना चाह रहे हैं विलियम। क्या कह रहे हैं? पैट्रीमोनियल टाइप ऑफ ब्यूरोक्रेसी मे बी मोर कंड्यूसिव टू इकोनॉमिक ग्रोथ इन अंडर डेवलप्ड सोसाइटीज। पैट्रीमोनियल क्या है? पैट्रीमोनियल का मतलब है जो एक राजा के थ्रू आ रही है, वन राजा और मोनार्की, मोनार्की है कि ठीक है, बादशाह की बात सुनेंगे भैया, बादशाह के लोग आए हैं तो मानेंगे। तुम कौन हो? एग्जाम क्वालिफाई किया भैया, जाओ यहां से, ठीक है, हम नहीं मानते तुम्हारी बात। पैट्रीमोनियल टाइप ऑफ ब्यूरोक्रेसी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है नॉन डेवलप्ड सोसाइटीज में। जोसेफ ला पलम्बारा ये क्या कह रहे हैं? डेवलपिंग सोसाइटी मे फाइंड रशियन या चाइनीज मेथड ज्यादा इफेक्टिव, ठीक है। ऑब्वियसली उस समय रशियन और चाइना, रशिया में क्या हो रहा था, वो 1917 की क्रांति हो रही थी, है ना, तो उनके बारे में भी कह रहे हैं। रशिया और चाइना की सोसाइटी वेस्टर्न सोसाइटी से बहुत अलग थी उस समय तो, ठीक है। ब्यूरोक्रेसी हैविली इनकम्बर्ड बाय वेबरियन नॉर्म्स मे बी लेस एफिशियस इंस्ट्रूमेंट ऑफ इकोनॉमिक चेंज। ऐसा वेबेरियन टाइप ऑफ ब्यूरोक्रेसी इन जगहों पे इकोनॉमिक चेंज भी नहीं ला पाएगी। हाँ जी कनीज बताइए क्या कहना। तो पैट्रीमोनियल ब्यूरोक्रेसी सो, हाँ पैट्रीमोनियल का मतलब है जो कि आ रही है राजा, जहां पर लोग चुने जा रहे हैं, अपॉइंट राजा के द्वारा हो रहे हैं, पितृत्व भाव, ठीक है। राजा इज हेड एंड ही इज सेलेक्टिंग पीपल नॉट बेस्ड ऑन एनी एग्जाम। मैंने तुम्हें ये बना दिया, इस सूबे का इंतजार बना दिया, इस सूबे का मनसबदार बना दिया, यहां का सूबेदार बना दिया। राजा किंग से फ्लो हो रही है पैट्रीमोनियल। ओके सर, हाँ ठीक है। सो ओके सो या सो हाँ सो ब्यूरोक्रेसी जो ये है वेबेरियन ब्यूरोक्रेसी, ये जरूरी नहीं है इकोनॉमिक चेंज ही ला सके ऐसे देशों में। अंडर डेवलपिंग कंट्रीज है, डेवलप होना चाह रहे हैं, नहीं ला पाएंगे। अब देखो पलम्बारा इंडिया की भी बात कर रहा है, एक एग्जांपल दे रहा है क्या। इन अ प्लेस लाइक इंडिया पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन स्टेप्ड इन द ट्रेडिशंस, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन स्टीप्ड इन द ट्रेडिशन ऑफ इंडियन सिविल सर्विसेज मे बी लेस यूजफुल एज डेवलपमेंट एंटरप्रेन्योर्स देन दोज हु आर नॉट सो रिजिडली टाइड टू मोशंस ऑफ ब्यूरोक्रेसी स्टेटस हायरार्की एंड इम्पार्शियलिटी, ठीक है। अच्छा ये क्या कह रहे हैं कि इंडिया जैसी जगह पर जो इंडियन सिविल सर्विसेज के ट्रेडिशन में जो लोग हैं, अगर उसके थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप को डेवलप करना चाहेंगे, ठीक है, वहां पर नहीं डेवलप हो पाएंगे। मतलब कि अगर आप इम्पार्शियलिटी के थ्रू कुछ काम करना चाहोगे तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है, कोई लेस यूजफुल होगा। रादर इंडिया जैसी सोसाइटी में अभी जो क्या है, रिग्स ने भी कहा है, अभी एक FW रिग्स भी आप पढ़ोगे, वो है ट्रांजिशनल सोसाइटी है, यहाँ पर सारे ही काम नियम कानून से हो जाए ऐसा नहीं है, यहाँ जुगाड़ तंत्र बहुत चलता है, यहाँ एक दूसरे की पहचान नेपोटिज्म बहुत चलता है, ठीक है, क्लेक्ट्स अभी पढ़ोगे ये सब क्या होता है, क्लेक्ट्स, ठीक है, पॉली कम्युनलिज्म ये सब बहुत चलता है, जुगाड़ है नहीं है, ठीक है। सो जैसे एक एग्जाम्पल मुझे याद था, निकी हेली रंधावा एक इंडियन ओरिजिन की, एक US के स्टेट है साउथ कैरोलिना, वहां की क्या थी, गवर्नर थी, वो इंडिया में आई थी जब हो गए कई साल, जब मनमोहन जी की गवर्नमेंट थी, उन्होंने एक स्टेटमेंट दे दिया था कि इन इंडिया यू नीड टू नो पीपल इन पावर देन ओनली योर वर्क कैन बी डन,
उसके ऊपर बवाल हो गया था कि वो कैसे बोल दिया, तो शी वॉज क्वेश्चनिंग कि वेदर यू कैन डू योर वर्क जस्ट बाय फॉलोइंग लॉज, जरूरी नहीं है, ठीक है। ओके, एंटरप्रेन्योरशिप अगर डेवलप करनी है, जरूरी नहीं है कि इंडिया में आप जो रूल्स रेगुलेशंस मानने वाले हो तभी हो पाए। पार्सन ये कह रहे हैं कि भाई सबसे पहले तो एक मिनट सॉरी पार्सन क्या कह रहे हैं, पार्सन कह रहे हैं कि draws attention to the fact that Weber expects कि ब्यूरोक्रेसी को Weber ही मान के ही चल रहे हैं कि टेक्निकली सुपीरियर है और लोगों से, ये तो खुद कह रहे हैं कि this is a technically superior body, these are more knowledge, merit system है, and it is not hierarchy in bureaucracy is the ultimate hierarchy of knowledge, hierarchy in bureaucracy ultimately hierarchy of knowledge है। अभी तुम DM बनोगे, फिर उसके बाद divisional commissioner बनोगे, under secretary बनोगे, जो डेप्यूटी सेक्रेटरी बनोगे, अंडर सेक्रेटरी बनोगे, डेप्यूटी सेक्रेटरी बनोगे, ज्वाइंट सेक्रेटरी बनोगे, एडिशनल सेक्रेटरी बनोगे, सेक्रेटरी बनोगे, कैबिनेट सेक्रेटरी बनोगे। यहां से यहां क्यों मूव हो रहे हो, क्योंकि अल्टीमेटली तुम्हारे पास की हायरार्की ऑफ नॉलेज इज हायरार्की इन ब्यूरोक्रेसी, ठीक है, ये बात है। पर ये कह रहे हैं कि ये पहले से ही मान के चलना कि ये टेक्निकली और सबसे सुपीरियर है और औरों को राइट टू गिव ऑर्डर है। अगर कोई व्यक्ति इस हायरार्की में लेट अस सपोज ऐसे है, अब यू नेक्स्ट 2024 में यू गॉट सेलेक्टेड या 2023 में, वेन एवर यू आर राइटिंग, यू सडनली बिकम एसएसपी, ठीक है। अब आपको तो किताबी गुयान है, यहां पर आपके नीचे डीएसपी है, पुलिस इंस्पेक्टर भी है आपके नीचे, आपसे ज्यादा नॉलेज होगी पुलिसिंग की पुलिस इंस्पेक्टर को, कम से कम आपको 20 साल लगेंगे उसकी बराबर पुलिसिंग की नॉलेज जानने में, आप कितना ही पढ़ लो, बिकॉज ही गोज टू रेड, ही नोज हाउ चौराहे पे कैसे काम होता है, कहां शराब पकड़ी जाती है, बनाई जाती है, ही नोज एवरीथिंग, यू डू नॉट नो, ठीक है। अब वो यहां पर कह रहा है कि ब्यूरोक्रेसी में किसी को ऊपर मेरिट में एग्जाम में सेलेक्ट होके यहां रख दिया तो ये टेक्निकली सुपीरियर हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है विद इन ब्यूरोक्रेसी, सिंस इट इज नॉट ऑलवेज पॉसिबल टू इंश्योर दैट हाई पोजिशन इन हायरार्की ऑफ अथॉरिटी विल मैच द इक्विवेलेंट प्रोफेशनल स्किल्स। सिंपल सी बात है, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि कोई भी अगर ऑफिसर है तो उसको उसका कोर फंक्शन ज्यादा पता होगा, जैसे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो आप, ठीक है, अभी आपने 5-7 साल डिस्ट्रिक्ट में काम किया, ठीक है, आप डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे, डीएम थे, आपको डिस्ट्रिक्ट के बारे में सब पता है, लो आपको ले जाके इन्होंने हेड बना दिया उत्तर प्रदेश ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन का, मतलब जिनकी रोडवेज बस चलती हैं। अब आप क्या हो, अब तो आप मैनेजर के फंक्शन में हो, ये तो आपने ट्रांसपोर्टर्स कभी जानते नहीं थे, अब एक जो सामान्य सा टेक्नीशियन होगा ना, टेक्नीशियन, उसको आपसे ज्यादा नॉलेज होगी एटलीस्ट टेक्निक की, एटलीस्ट बस के इंजन की, टायर की, रिंग की, पिस्टन की, गियर बॉक्स की, वट एवर, ही वुड बी हैविंग मोर नॉलेज। अब यहां पर कॉन्फ्लिक्ट होता है, कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, ऐसी सिचुएशन में जो एक बंदा यहां पे काम कर रहा है वो एसएसपी के ऑर्डर सुने या पुलिस इंस्पेक्टर के ऑर्डर सुने, और एसएसपी का ऑर्डर गलत है, पुलिस इंस्पेक्टर का सही है, क्योंकि इन्होंने किताबी ज्ञान लिया है, इन्होंने एक्चुअल वर्क में किया है, तो अब फेस प्रॉब्लम हो सकती है, किसको ऑबे करे। तो यहां पर अब ड्यूअलिटी ऑफ कमांड की चीज आ रही है, यहां पर आ गई सिचुएशन ड्यूअलिटी ऑफ कमांड, और सिंपल सी बात है, यूनिटी ऑफ कमांड नहीं होगी तो क्या होगा, यूनिटी ऑफ कमांड नहीं होती है, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन नहीं होता है तो दिक्कत होती है, ये समस्या है इसकी इंटरनल। क्या ये बात समझ में आ गई आपको, अनुज, कनीज, प्रखर, क्या सबको ये बात समझ में आ गई? ओके, यस सर, ठीक है, गुड, ठीक है। सो यहां पर ऐसा हो सकता है हायरार्की में, आप जब नए नए जाएंगे तो आपको भी ऐसा लगेगा,
थोड़े दिनों में जब आप सीख जाएंगे तब आप कमांड कर पाएंगे, है ना। तो और आपको ऐसे लोग मिलेंगे कि जिनको बहुत नॉलेज है, मतलब बहुत ही ज्यादा नॉलेज है, और वो बहुत नीचे काम कर रहे हैं पर उनको एक एक चीज पता है, हर गांव का पता है उनको। उनको ये पता है सर ये गांव में ये आदमी है, ये आदमी है, ही वर्क्स लाइक दिस, ही हैज अ ट्रैक रिकॉर्ड, दैट इज नॉट पॉसिबल फॉर यू बिकॉज ही हैज लिव्ड ऑलवेज ओवर देयर। सो कुछ मामलों में टेक्निकल नॉलेज आपसे ज्यादा होगी, तो कई मामलों में ऐसी क्या हो सकती है, एक प्रॉब्लम आ सकती है हायरार्की में, अगर ब्यूरोक्रेसी की बात करें तो, ठीक है, क्योंकि दैट इज हायरार्की में यूनिटी ऑफ चेन है, यूनिटी ऑफ कमांड है, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन है, वहां पर दिक्कतें आ सकती हैं। अब वेबर ने ये कहा, वेबर लिमिट्स ऑन ब्यूरोक्रेसी। अब वेबर को ये तो समझ में आ गया कि क्रिटिसिज्म के बाद कि भैया ऐसा है कि ये कोई परफेक्ट सिस्टम तो है नहीं, सो इसमें कुछ तो सुधार किए जा सकते हैं। अब क्या सुधार किए जा सकते हैं, तो वेबर को अब समझ में आया कि ये सुधार किए जा सकते हैं, तो वेबर ने खुद भी प्रपोज किए, ठीक है, इन ऑर्डर टू प्रिवेंट द ब्यूरोक्रेसी फ्रॉम एक्वायरिंग पावर्स। अब वेबर ने जो बताया उसने ये भी कहा, वंस द ब्यूरोक्रेसी इज एस्टैब्लिश्ड इट इज अ वेरी डिफिकल्ट सिस्टम टू डिस्ट्रॉय, राइट, एंड ब्यूरोक्रेसी इज सेल्फ एग्रेंडाइजिंग, स्वयं की पावर बढ़ाने वाली बॉडी है। तो अब उसको समझ में आया, उन्होंने कहा वेबर सजेस्टेड सर्टेन मैकेनिज्म फॉर लिमिटिंग द स्कोप ऑफ सिस्टम ऑफ अथॉरिटी इन जनरल एंड ब्यूरोक्रेसी इन पर्टिकुलर, कि कहीं भी अगर बहुत सारी अथॉरिटी किसी को मिली हुई है, ठीक है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो या कोई और टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो, ठीक है, अब उसकी अथॉरिटी को हमें कैसे कम करना है या चेक और बैलेंस का रोल बनाए रखना है, ठीक है। सो ये कहा गया, दीज मैकेनिज्म फॉल इन फाइव कैटेगरीज, ये बताए, कॉलिजियलिटी, अब यहां पर आप रख लो एक और टर्म है कॉलिजियम, ठीक है, इसका मतलब होता है कलेक्टिवनेस। आजकल कॉलिजियम क्यों चर्चा में है, बिकॉज ऑफ सुप्रीम कोर्ट अपॉइंटमेंट, राइट। तो कॉलिजियम सिस्टम क्या है, तो सुप्रीम कोर्ट वाला नहीं, कहीं पर भी डिसीजन मेकिंग अगर कलेक्टिवली हो रही है तो उसको हम कॉलेजियम या कॉलेजियलिटी बोल सकते हैं, भाईचारा भी बोल सकते हैं इसे, ठीक है। तो ये कॉलेजियलिटी है, सब एक दूसरे के हाथ पकड़ के काम कर रहे हैं, सब गिरेंगे अगर गिरेंगे तो, और एक गलत कर रहा है तो जरूरी नहीं है तीन गलत नहीं करेंगे उसके साथ। सो जहां पर भी पावर ओनली वन ऑफिस में, वन टॉप हेड में हो जाती है, वहां पर करप्शन के चांसेस ज्यादा है, ठीक है, तो करप्शन इज मोर। सो इन्होंने कहा कि डिसीजन मेकिंग में क्या करो, मल्टीपल पीपल शुड बी इन्वॉल्व्ड इन डिसीजन मेकिंग, इफ देयर आर मल्टीपल पीपल इन्वॉल्व्ड इन डिसीजन मेकिंग देन इट वुड बी गुड, राइट, देयर वुड बी लेस चांसेस ऑफ पीपल डूइंग करप्शन एक्टिविटी, ये कहा उन्होंने, ठीक है। सेपरेशन ऑफ पावर कर दो, कि पावर का बंटवारा कर दो, कि ठीक है कि आपके पास बहुत सारी पावर है, पर हम ये कह रहे हैं कि whatever financial sanctions would be, financial transfer of money would be, ठीक है, that would be from finance department, ठीक है। अब आप हो डिफेंस में, आपने कहा मुझे ये चीजें लेनी है, पैसा आपको नहीं दिया, पैसा फिनेंस डिपार्टमेंट से आएगा, तो यहां पर क्या की दिया, सेपरेशन ऑफ पावर कर दिया। तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, अगर मैं मानू सारा पैसा डीएम के पास थोड़ी है, ठीक है, पैसा ट्रेजरी से भी आ सकता है, फिनेंस डिपार्टमेंट से भी आ सकता है, ठीक है, ट्रेजरी से भी आ सकता है, क्या ये बात समझ में आई आपको, सेपरेशन ऑफ पावर। क्लियर है, ठीक है। अब अगला उन्होंने कहा एमेच्योर एडमिनिस्ट्रेशन, उन्होंने कहा जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके साथ एमेच्योर, जो अभी नए नए लोग हैं उनको लेके आ जाओ, जो प्रोफेशनल उतने नहीं है उनको लेके आ जाओ, तो ये क्या होंगे, ब्यूरोक्रेट्स के साथ मिलके काम करेंगे, ठीक है, पर अल्टीमेटली ये है एमेच्योर एडमिनिस्ट्रेशन ज्यादा चलता नहीं है, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी के पास नॉलेज इतनी है कि वो उसको ओवर पावर कर लेते हैं। ये भी कंसल्टेंट जो वाला जो पेपर है, ये भी एमेच्योर एडमिनिस्ट्रेशन का एक एग्जांपल है कि ब्यूरोक्रेट्स के साथ क्या काम कर रहे हैं, कौन काम कर रहा है, ब्यूरोक्रेट्स के साथ जो काम कर रहे हैं वो है कंसल्टेंट्स, स्कॉलर्स,
क्योंकि अल्टीमेटली ब्यूरोक्रेसी के पास ज्यादा नॉलेज है, ठीक है, कोर नॉलेज, तो इसलिए काम नहीं कर पाएगा। डायरेक्ट डेमोक्रेसी, डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब है कुछ ऐसा होना चाहिए कि हम जैसे बात करते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी पॉलिटिकल सर्किल्स में, पॉलिटिकल सर्किल्स में डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब है कि भैया हमने जिसको चुन के भेजा है, द पर्सन वी हैव सेलेक्टेड एंड सेंट इनटू द ऑफिस एज एन एमपी एमएलए, अगर उसमें हमें पसंद नहीं आ रहा है तो दो साल के बाद चुनाव करा लिए और हमने कहा गो आउट, ठीक है, वी वांट अ न्यू रिप्रेजेंटेटिव, दैट इज डायरेक्ट डेमोक्रेसी। हमारे देश में ऐसा नहीं है, ठीक है, पर एक ये दिस इज अ वेल थॉट आउट थिंग दैट कैन बी यूज्ड, राइट। सो डायरेक्ट डेमोक्रेसी की बात करी, रिप्रेजेंटेशन की बात करी, रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। अब रिप्रेजेंटेशन क्या है कि बेसिकली ऐसा होना चाहिए कि कहीं भी किसी भी बॉडी में एक से ज्यादा लोग होने चाहिए, ठीक है, और वहां पर अगर रिप्रेजेंटेशन कई लोगों का हो रहा है तो वो क्या करेंगे, उस चीज को रोकने में कामयाब होंगे, कोई भी चीज को, ठीक है। तो बेसिकली ये है कुछ टाइप ऑफ मैकेनिज्म जो बात करी आपकी ब्यूरोक्रेसी में कंट्रोल लाने के लिए, और इसमें बेसिकली लोग और लोग भी लाए जा सकते हैं, कॉमन पीपल लाए जा सकते हैं, कॉमन पीपल, सिविल सोसाइटी के लोग, ठीक है, यहां पर उनको लाया जा सकता है, उनके साथ मिलके क्या करें, काम करें। तो दीज आर द सम ऑफ द थिंग्स विच ब्यूरोक्रेसी इन विच इफ अप्लाइड कुड बी अ रीजन फॉर बेटर परफॉर्मेंस। ये किसको पता था, वेबर को पता था, तो उसने ये सजेशंस दिए, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। ओके, सो अभी हमारे पास हैं 15 मिनट, हम इसको शुरू करते हैं, ठीक है। मैरी पार्कर फॉलेट की बात करते हैं, ये अनदर ग्रेट स्कॉलर एंड वन ओनली ग्रेट स्कॉलर, आई मीन ओनली वीमेन स्कॉलर एट दैट टाइम, और भी रही होंगी जिनको हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। So, Mary Parker Follett goes to her credit for initiating studies on industrial group. अभी Mary Parker Follett एक अमेरिकन थी, ठीक है, और वो साइंटिफिक मैनेजमेंट जो क्लासिकल मॉडल था उन्हीं के एग्जिस्टेंस, उन्हीं के समय थी, साथ में शी इज कंसिडर्ड टू बी अ लिंक बिटवीन द क्लासिकल क्लोज मॉडल एंड टू बिहेवियरल मॉडल, ठीक है, एंड शी इज कंसिडर्ड टू बी अहेड ऑफ हर टाइम, इंपॉर्टेंट है, अहेड ऑफ हर टाइम, अपने समय से आगे का सोच रही थी, क्योंकि वो इंडस्ट्रियल ग्रुप्स को स्टडी कर रही थी। अभी तक तो जो सब भी स्टडी कर रहे थे वो ऑर्गेनाइजेशंस को पावर के कॉन्सेप्ट में, स्टेट को, स्टेट स्टडी ऑफ स्टेट, कम्युनिटी स्टेट ऑफ, ये ट्रेडिशनली कर रहे थे, तो इन्होंने कंसंट्रेट करा स्टडी ऑफ इंडस्ट्री को और इंडस्ट्रियल ग्रुप्स को, ग्रुप कैसे बिहेव करते हैं, इन सबको करा, और ये एसोसिएटेड रही है क्लासिकल थ्योरी से ही, क्लासिकल मूवमेंट से एसोसिएटेड रही है। और पीटर एफ ड्रकर जो कि कंसिडर्ड टू बी अ फादर ऑफ मैनेजमेंट हैज कंसिडर्ड दिस लेडी एज द प्रॉफिट ऑफ मैनेजमेंट एंड हिज गुरु, उन्होंने कहा द फादर ऑफ मैनेजमेंट पीटर एफ ड्रकर has said that rather Mary Parker Follett was his guru and she was the prophet of management, ठीक है, ये बोला। तो उन्होंने बहुत सारा publication भी करा, scholar थी, speaker of the house of the representative, the new state, creative experience, dynamic administration, freedom and coordination, ठीक है, तो आपको देखने को मिल ही रहा है यहाँ पर, creative, dynamic, मतलब changing चीजें हैं, freedom, जो चेंज में चीज होती है, स्टेटस को इष्ट नहीं थी, ठीक है। ओके, सो इन्होंने कॉन्फ्लिक्ट पे बात करी, तो जब मैं कह रहा हूं कि इंडस्ट्रियल ग्रुप्स की बात करी, तो इन्होंने देखा कि वहां पर कॉन्फ्लिक्ट
कैसे होती है कैसे नहीं होती है, कॉन्फ्लिक्ट क्या है, एक दूसरे से विचारों का ना मिलना, उससे जो प्रॉब्लम अराइज होती है, यही सब कॉन्फ्लिक्ट होता है ना। सो शी कॉन्फ्लिक्ट उन्होंने कहा इज नीदर गुड नॉर बैड, हैज टू बी कंसिडर्ड विदाउट पासिंग एन एथिकल प्री जजमेंट। इफ देयर इज अ ग्रुप वर्किंग समवेयर देयर वुड बी कॉन्फ्लिक्ट, इज इट इज अ ह्यूमन एस्पेक्ट, सो नीदर इट इज गुड नॉर इट इज बैड। एंड एथिकली नहीं देखना चाहिए, ओ यार वो चार लोग लड़ पड़े हैं, ओके बिकॉज दे हैव फॉट या देयर इज अ डिसएग्रीमेंट बिकॉज इट विल हैपन। नो हेलो आर यू देयर गाइस, ऑफलाइन दिखा रहा है, आर यू देयर? आर यू देयर? यस फाइन। सो conflict is neither good nor bad, it should not be viewed that it is with an ethical background, whether it is prejudgment nahi hona chahiye ki conflict kyun ho gaya, conflict to hoga hi, aisa kaun keh raha hai, Mary Parker Follett keh rahi hai, aur conflict ko unhone galat nahi mana, so conflict is not a warfare, it is only an appearance of differences, so there are group of people in industry and obviously they are themselves personalities, and if they are working over here there would be some instances where people would not disagree, and the people are not disagreeing, it is not a problem, that is a something human aspect, ye kaha, theek hai, okay, conflict is unavoidable in human organizations, if there is human there would be differences and there would be conflict, theek hai। So there are three ways to resolving a conflict. So conflict को एक तो गलत नहीं माना, conflict होगी ही, उससे भी positive चीज लेके आनी है, ऐसा कुछ कहा उन्होंने, ठीक है? So now she said there are three ways of resolving a conflict: domination, compromise और integration. देखो traditional type के जो जो ऐसे लोग होते हैं जो कि बहुत आगे की नहीं सोचते, they do not look for the bigger picture, they are not looking at the future, what they will do, they will try to dominate, majority of average man have a tendency to dominate, right, and there should be ek ho sakta hai ki ek somebody is this big and somebody is this big, right, so ab ye isko to dominate kar hi lega, par aisa zaruri nahi hai hamesha aisa hi hoga, आगे चल के ये छोटा हो सकता है, ये बड़ा हो सकता है, एंड व्हेन द थिंग्स वुड चेंज ये उससे बदला लेगा, सो डोमिनेशन इज नॉट ऑलवेज गुड, राइट। देन देयर इज कॉम्प्रोमाइज, देयर इज कॉम्प्रोमाइज, सो कॉम्प्रोमाइज में क्या होता है कि देयर इज गिव एंड टेक, देयर इज वन बॉडी अनदर बॉडी, इन्होंने कहा कि ठीक है यू गिव दिस टू मी, इसने कहा कि यू गिव दिस टू मी, ओके ये यहां से इधर चला गया, ये यहां से इधर चला गया, सो दिस इज अ कॉम्प्रोमाइज जिसमें हम दोनों ही क्या होते हैं कि दोनों पार्टीज क्या कर रही है, दे आर ओके ओके कि चलो ठीक है ये कर लो ये कर लो, ये कॉम्प्रोमाइज हो गया, बट बोथ आर हैविंग अ फीलिंग दैट वी हैव लॉस्ट समथिंग, ये इंपॉर्टेंट है कि वी हैव लॉस्ट समथिंग, ये इंपॉर्टेंट है कि ऐसा उनको लग रहा है। फिर तीसरा था इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन में क्या हो रहा है, इंटीग्रेशन का अपना मतलब क्या होता है, बेसिकली इंटीग्रेशन होता है मैथमेटिकल फंक्शन में भी हम करते हैं, किसी छोटी चीज को क्या कर देना, कुछ बड़ा कर देना, ठीक है, दिस इज इंटीग्रेशन, सो दिस इज समथिंग वेरी इंटेलिजेंट एक्टिविटी, दिस इज समथिंग विच इज विजनरी एक्टिविटी, सो इफ वी आर एबल टू डू इंटीग्रेशन देन वी विल बी एबल टू क्रिएट समथिंग न्यू, तो तभी उन्होंने डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन, किताबों के नाम देखो, क्रिएटिव एक्सपीरियंस, न्यू स्टेट, डायनेमिक एडमिनिस्ट्रेशन, क्यों बात करिए ये सब, because she is bringing this angle that if we are able to do something which is integration then we are able to provide a situation where it could be lasting peace or it could be the best case scenario, right, so she was saying ki there should be a constructive conflict and constructive conflict का मतलब यह है कि even out of conflict we can find something that is constructive, that is we can take advantage from that, we can take positive from that, this is called constructive conflict, okay,
So what happens when we try to, I have told you three of the ways: domination, compromise, integration. Let us now discuss. So domination to resolve a conflict. तो क्या होता है कि यहां पर only one party wins, which is a stronger one, वो win हो जाती है. Weak party disgruntled हो जाती है and we very lead to ugly consequences. Ugly consequences, खराब परिणाम हो सकते हैं और इसको avoid करना चाहिए. So if there is industrial groups की study कर रही थी, अब वहां managers में, और let us suppose कि there is a fight in between top management, ठीक है, ये है आपका एक industrial group, ठीक है, इसको मान लो टाटा ग्रुप है, ठीक है, ओवर हियर दीज आर द मैनेजर्स एंड दीज आर मिड मैनेजर्स एंड दीज आर ऑल वर्कर्स, दिस ग्रुप, इनकी और इनके आपस में कुछ भी किसी चीज को लेके एक क्या हो सकता है, डिसएग्रीमेंट हो सकता है कि वेजेस नहीं बढ़े हमारे, या हमें बोनस नहीं मिला, या वॉट एवर, राइट, सैलरीज नहीं मिल रही, ओके, वॉट एवर, राइट. सो now if this management is saying no, we will not give you any salary if you will leave our work, we are going to cut your salary, theek hai, or we are going to take away the homes you are living and you have to go out of those homes that are being provided by us for your family right now, isme kya hoga, isme yahan par inke ye grudges ho jayenge, ye kahenge theek hai aaj to hum maan le rahe hain par dekhna kisi din kya karenge. फिर किसी दिन ऐसा होगा कि इनका पल्ला भारी होगा तो ये मैनेजमेंट कुछ नहीं कर पाएगा. सो दैट इज द वीकर पार्टी रिमेन्स डिसग्रंटल्ड एंड दिस टाइप ऑफ कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन शुड बी अवॉइडेड. क्या ये बात समझ में आई सबको? इज दिस ओके? यस कनीज? यस सर. ओके, फाइन फाइन. सो this type of conflict resolution is not good. Abhi aapko main ek real story sunata hu. What happened? Conflict yahan par groups ki baat ho rahi hai, par conflict in nations bhi hoti hai. You know what happened in 1971 war with Pakistan? India won, Bangladesh was separated. There was this Shimla conference. Shimla mein aaye Benazir Bhutto bhi aur unke father bhi, ठीक है, मिस्टर भुट्टो, और इंडिया की तरफ से इंदिरा गांधी थी. वहां पर लोगों ने एक क्रिटिसाइज करते हैं कि अरे उसी समय कश्मीर को वापस ले लेना चाहिए था, उनके 90,000 से ज्यादा वी हैव सोल्जर्स. वहां पर इंडियन गवर्नमेंट का ये मानना था कि नो, पाकिस्तान हैज लॉस्ट, वी शुड गिव देम अ फेस सेवर, कि इतना तो स्पेस लेके जा सकते हैं अपने लोगों के बीच में. अगर वी विल पुट देम इनटू मोर wall, we will push them more, then they will have grudges against us. Aisa hi World War First ke baad, Germany ke upar itne sanctions laga diye ki Germany ko barbaad karne ki koshish ki, aur Germany ko barbaad karne ki koshish, wahan economic downturn aa gaya, fir rise hua Hitler jaise logo ka, theek hai. To isliye domination is not a good thing according to Mary Parker Follett as well, right? Okay, so then second is compromise. When no party benefits but settle mutually for time being. अभी compromise हो रखा है, ठीक है? India China अभी flare up हो गया है, Tawang Arunachal Pradesh, you must be knowing, दो दिन पहले फिर से clash हो गए हैं. अब क्या है, इससे पहले गलवान में clash हुए थे, conflict है, clash हुआ, हमने compromise कर लिया, ठीक है, तुम पीछे जाओ हम पीछे जा रहे हैं, ठीक है, but that is not an end solution. कॉम्प्रोमाइज में दोनों को लगता है वी हैव लॉस्ट समथिंग, अरे ये तो पा ही सकते थे, ऐसा लगता है, ठीक है. सो नो पार्टी बेनिफिट बट सेटल म्यूचुअली फॉर टाइम बीइंग. अब गलवान हुआ था और अभी तवांग हो गया दो दिन पहले, 9 दिसंबर को इंडिया और दोबारा से इंडिया और चाइना के सोल्जर्स आपस में लड़ गए. सो दिस सॉर्ट ऑफ रेजोल्यूशन इज ओनली अ शॉर्ट टर्म वन, शॉर्ट टर्म ही है, अल्टीमेटली तो हम कुछ कर पाएंगे अगर परमानेंट सॉल्यूशन वो होगा. एंड कॉन्फ्लिक्ट्स कीप्स बिल्डिंग अप इंटरनली चलता रहता है कि अच्छा हमारे इतने सोल्जर्स तुमने मारे थे, अब हम बदला लेंगे या हम दिखाएंगे तुम्हें, ठीक है. और जब भी मौका आता है वन पार्टी ट्राइज टू डोमिनेट अनदर पार्टी, ठीक है, ये भी उन्होंने सजेस्ट नहीं किया, शी डिडंट सजेस्टेड दिस आल्सो, शी न्यू दैट देयर आर सम इश्यूज विद दिस,
that it is in the tendency of a human being to dominate. And even if two parties are saying, okay, we are ready to compromise on some issues, that may not be a long-lasting solution, because each party is thinking that we have lost something. Each party is thinking ki hamara kuch gadbad hai, theek hai, kuch dena pad raha hai hame. Okay, so this method she did not suggest much. Okay, integration to resolve a conflict. Ab teesra hai, integrate kar lo something jo tumhare beech mein, one or two ke beech mein, there is some one and two ke beech mein kuch grudges hai. ठीक है, ये ग्रजेस जो हैं, अगर इनसे हम मिलके कुछ नया बना पाए, सो देन कम्स द आइडिया, राइट? ओके, सो फॉलेट कंसीडर दिस टेक्निक टू बी द बेस्ट टेक्निक. ये उन्होंने कहा कि दिस इज द बेस्ट टेक्निक. अंडर दिस टेक्निक फीलिंग ऑफ विन विन सिचुएशन होती है, ठीक है, और उन ये देखने को मिलता है कि बहुत कॉन्फ्लिक्टिंग ग्रुप, जैसे हमने यहां पर बात करी थी, द मैनेजमेंट एंड द लोअर फंक्शनरी, मैनेजमेंट एंड द लोअर फंक्शनरी आर एबल टू डू द जस्टिस, दे आर एबल टू गेट व्हाट दे वांट. ठीक है, डिफिकल्टी अब ऐसा नहीं है कि इट इज नॉट इजी टू फाइंड, डिफिकल्टीज आर इन्वॉल्व्ड इन अचीविंग इट, बिकॉज ईच पार्टी डज नॉट वांट टू कॉम्प्रोमाइज. ठीक है, दे ऑल थिंक कि हमें ये मिल जाए, हमें वो मिल जाए, एंड फॉलेट डज नॉट थिंक दैट इट इज ऑलवेज अचीवेबल. क्यों वो ऐसा क्यों मान रही है कि हमेशा इंटीग्रेशन करना मुश्किल क्यों है? ठीक है, अभी देखो गुस्से में जब लोग होते हैं, अभी आप और मैं कहें कि चलो हम सिचुएशन को संभाल लेंगे, ठीक है, पर जब लोग गुस्से में होते हैं, दे आर नॉट एबल टू कंट्रोल देयर इमोशंस. सो वेन देर आर नो कंट्रोल ऑन इमोशंस, वेन देर आर पीपल हु वॉन्ट टू डोमिनेट, बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल वॉन्ट टू डोमिनेट, दे वॉन्ट टू विन समथिंग, right? They don't want to solve something. So whenever such thing is there, there would be difficulty. And that is what Mary Parker Follett is saying, ki even in integration of a conflict, there is a problem. It is not easy to achieve. Kyunki iske piche bahut sari cheeze chahiye hoti hai. Thik hai? Ek example jaise main aapko batata hun, jahan integration ho paya hai, meri nazar mein. Thik hai? Aapko pata hai South Africa. साउथ अफ्रीका में वाइट्स ने इतना अत्याचार किया, सो देयर वाज दिस अपार्थियाड. ठीक है, अपार्थियाड क्या था? वाइट पीपल, रूल ऑफ वाइट पीपल, एंड दे वर इन माइनॉरिटी एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ साउथ अफ्रीका इन 90s. साउथ अफ्रीकन ब्लैक पीपल वुड हैव लिंच्ड सो मेनी पीपल, बट देयर वाज दिस पर्सन नेल्सन मंडेला. ही सेड नो, we want to make our country great and there should be no hard feeling. Aur wo 27 saal jail mein pakde ke rakha tha unko whites ne, and he was able to form a new nation, rainbow nation bolte hain, theek hai, out of south africa. Agar wo bhi grudges palte to kabhi bhi south africa aaj ki tarah nahi tha. South africa is one of the most prosperous country in africa. Africa ke andar south africa jo country hai relatively stable hai, मैचेस भी होते हैं, गेम्स में भी बढ़िया है. दिस इज वन एग्जाम्पल ऑफ इंटीग्रेशन. ठीक है, एक मूवी है, अगर आप देखना चाहो, यू लर्न अ लॉट फ्रॉम मूवीज ऑल्सो, इनविक्टस. ठीक है, इनविक्टस इज अ स्टोरी ऑफ नेल्सन मंडेला और कैसे एक नई कंट्री साउथ अफ्रीका 90s के शुरू में जीत जाती है रग्बी वर्ल्ड कप. ठीक है, बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ मोटिवेशन फ्रॉम हिम. ठीक है, so this is we have process of integration ki hum kal baat karenge, Mary Parker Follett ko control pura cover kar lenge aur fir aage jayenge. So this is all we have for today. So yeah, any question over here? Yes, no, kuch nahi, any question? Fine. No, sir. Yeah. Okay. Fine. Fine. So this is all we have for today. Thank you for being in the lecture. I believe you must have learned and taken value out of this lecture. We'll be meeting tomorrow at this time. Okay. Have a good time. Bye-bye.